الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے پاک نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. یہ بڑی خوبصورت دھن تھی, تھوڑی سی اور دیر میں چاہوں گی ذرا اس کو بجائیں, کیونکہ کیا کہنے خواتین و ذات. جی ہاں, اگست کا مہینہ ہے, پیٹریوٹزم اور پاکستانیت کی جو اسپرٹ ہے وہ اپنے عروج پہ ہے. لیکن اگین ہمیشہ کی طرح وہی بات جو ہم ہمیشہ آفر بھی کرتے ہیں کہ یہ جذبہ صرف 14 اگست تک محدود نہیں رہنا چاہیے. ہر دن, ہر پل, ہر گھڑی اللہ تعالیٰ کا کروڑ دفعہ شکر ادا کریں کہ ہم ایک آزاد ملک میں فضا کے اندر سانس لے رہے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بلیسنگ ہے ماشاء اللہ سے. سو 14 اگست قریب ہے, اسپرٹس آر ویری ہائی. جتنا ہو سکے موج مستی کے ساتھ, لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا جاننا ضروری ہے کہ بحیثیت پاکستانی میں نے اور آپ نے پاکستان کی ترقی کے لیے کیا انڈیویجول رول ادا کرنا ہے, اس کو جاننا بہت ضروری ہے. بہرحال جی, برانچ ایٹ ہوم کی اگین پروگرامنگ کے ساتھ ہم آ چکے ہیں, اور آج کا بھی پروگرام ہمیشہ کی طرح موج مستی والا تو ہوگا, لیکن انفوٹینمنٹ پروگرامنگ کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. بفور وی موو آن, گیسٹ کا تعارف کرائیں, لیکن کچن کے سیگمنٹ کی طرف بڑھنا ضروری ہے, اس لیے کیونکہ ویکینڈ ہے. ویکینڈ پہ آپ کو مینیو کے آئٹمس کی آپشنس دینا ضروری ہوتے ہیں, تو یہ میرا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے, یہ ہما کا ڈپارٹمنٹ ہے. السلام علیکم. سندر سر, آپشنس کے ساتھ ساتھ ہر گھر کا یہ مسئلہ ہوتا ہے صبح اٹھتے ہی کہ کیا پکانا ہے. بالکل. اور اوبویسلی سنڈے یا سیٹرڈے کو چونکہ ویکینڈ ہوتا ہے تو فیملیز اکٹھی ہوتی ہیں, آپ آتے جاتے ہیں, اور کچھ ٹریڈیشنل چیزیں بھی ہیں جو ہم ضرور بناتے ہیں. تو آج کچھ ایسی چیزیں بنا رہی ہوں. ایک تو چکن ہانڈی بنا رہی ہوں. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ جو ہے شاہی ٹکڑے بن رہے ہیں. او واو. اور اس کے ساتھ جو ہے لسی بنا رہی ہوں ایک, لیکن وہ لسی جو ہے تھوڑی سی منٹ لسی ہوگی. ٹھیک ہے. تو منٹ لسی ہوگی, ریفریشنگ ہوگی, اوبویسلی گرمی بھی ہے. تو میرے سے تو مت امید کیجیے گا, اور اقبال بھائی ہمارے آرکیسٹرا ممبر سے, کہ ہم لسی پروگرام کے دوران پئیں گے, پھر اس کے بعد پروگرام نہیں ہونا. ہم پروگرام کے بعد, کیوں اقبال بھائی, جگو بھائی, ہم پروگرام کے بعد اس کو ہم انجوائے کریں گے, لیکن آپ گھر میں ضرور بنا سکتے ہیں. اچھا جی, سو منٹ کی لسی ہوگی. بالکل, منٹ لسی ہوگی اور چکن ہانڈی ہوگی. ٹھیک ہے. اور ساتھ میں جو ہے شاہی ٹکڑے ہوں گے. اچھا, منٹ لسی کی اگر جلدی سے ریسیپی. اچھا, منٹ لسی میں پودینہ جائے گا, اس کے ساتھ سالٹ, اگر آپ تھوڑی شوگر ساتھ میں ایڈ کر لیں تو بڑے مزے کا فلیور اس کا ساتھ میں ہو جائے گا, اور تھوڑا سا زیرہ. اس کو اچھے سے آپ نے چلڈ کر کے سرو کرنا ہے, بلینڈ کر لیں, اس کو سرو کریں. یہ تو جو ہے منٹ لسی کی ریسیپی ہے. اگر کوئی اور ریسیپی جاننا چاہ رہی ہوں تو وہ بھی میں جلدی سے ریسیپی پہ ریسیپی جاننا چاہ رہی ہوں. ویسے شاہی ٹکڑوں کو بھی اسی بتا دیں, میں ادھر آ ہی جاتی ہوں, کیونکہ شاہی ٹکڑے جو ہیں ایک ایسا رائل ٹریٹ ہوتی ہے, خاص طور پہ اگر آپ کے مہمان ایسے آ رہے ہوں, ہر کوئی بھی مہمان ہو, خاص طور پہ بہت اسپیشل ہو, تو پھر ہوتا ہے گھر میں کہ یہ میٹھا ضرور شاہی ٹکڑے بھی ضرور بنتے ہیں. لیکن سندر سب, اس کی بہت سی ماڈیفائڈ فارمس بھی ہیں جو انگلش اکثر ڈیزرٹس ہیں ہماری, بیسیکلی وہ مجھے لگتا ہے کہ شاہی ٹکڑے کو ہی آئیڈلائز کر کے بنائی. تو شاہی ٹکڑے کے لیے آپ نے سلائسز جو ہیں, کچھ لوگ اس کو فرائی کر لیتے ہیں بریڈ کے سلائسز کو, کچھ لوگ بٹر لگا کے اس کو سوتے کر لیتے ہیں, ایون آپ بیک بھی کر سکتے ہیں اس کو, کیونکہ آپ نے صرف اس کو کرسپی کرنا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو آپ نے اس کے لیے اس کا دودھ ساتھ میں تیار کرنا ہے, اس کے لیے آلموسٹ 1 لیٹر کے قریب آپ نے دودھ لینا ہے. ہاف کپ کے قریب اس کے اندر ڈرائی ملک ایڈ کرنا ہے. اچھا, ڈرائی ملک. ڈرائی ملک اور اس کے ساتھ کنڈینس ملک, ہاف کپ ہی کنڈینس ملک. ساتھ میں تھوڑا سا الائچی پاؤڈر ڈال کے اور چینی ڈال کے آپ اس کو اچھے سے پکنے دیں گے. جب وہ پک جائے گا اور فرائی کر کے یا بیک کر کے یا آپ نے جو ہے کک کر کے ٹوسٹ کر کے سلائسز کاٹ کے رکھے ہیں, اس کے اوپر آپ نے اس کو پور کر دینا ہے اور اس کو چل کر کے سرو کرنا ہے, گارنش کر کے. بالکل, اپنے حساب سے جو مرضی کرنا چاہیں. بالکل صحیح ہے. اور یہ جو بریڈ ہے, کوئی خاص قسم کی بریڈ ہوگی؟ نہیں, ریگولر جو ملکی بریڈ ہوتی ہے یا پلین بریڈ ہوتی ہے, آپ کوئی سی وہ لے سکتے ہیں, لیکن براؤن بریڈ یا ملٹی گرین بریڈ نہیں لینی. کوئی کہہ لگے تھے تو اگلے جو ڈائٹ کانشیس ہے تو براؤن بریڈ نہیں چلے گی, یہ والی جو نارمل ہوتی ہے جو بازار میں ملتی ہے. ٹھیک ہے, اچھی بریڈ کی کیا پہچان ہے, کوئکلی بتائیے گا. سافٹ اوبویسلی ہونی چاہیے, اگر آپ اس کو بالکل مٹھی میں بند کریں تو اس کو واپس اس کی جگہ پہ آنا چاہیے. تو وہ اب بازار میں کھول کے تو ایک بار نہیں, کیسے مٹھی میں بند. اچھا, اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو پورا لوف پڑا ہوتا ہے بریڈ کا شاپر کے اندر ہوتا ہے, تو آپ کو اس کے اندر ہی پریس کر کے دیکھ لیں. یہ تو چھپ کے ہی کام کرنا. نہیں نہیں, اوبویسلی اتنا مشکل نہیں ہوتا, تھوڑا سائڈ سے آپ نے اس کو پورا میش تھوڑی کرنا ہے, ہاتھ سے پش کر کے دیکھ لیں. دو فنگر سے دیکھا, اگر واپس آ گیا تو اس کا مطلب ہے کہ صحیح ہے. اوکے, اور اگر نہیں آیا تو بس سمجھے پھر نہ لیں. ہارڈ ہو جاتی ہے اوبویسلی دو دن بعد بریڈ. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اچھا, اور چکن کی کیا ریسیپی؟ اچھا, چکن جو ہے اس کے لیے بون لیس چکن آپ نے لینا ہے, اور چکن لینا ہے کیوبس میں کٹا ہوا. تھائے چکن تھائے لیے میں نے اور اس کو کیوبس میں کاٹ لیے. گریوی اس کی آپ نے بنانی ہے پیاز, لہسن, ادرک اور ٹماٹر کے ساتھ,
और उसके अंदर जो है चिकन हम ऐड करके अच्छे से भून लेंगे। पाउडर फॉर्म में ज़ीरा, सूखा धनिया, गरम मसाला, इसके अलावा हल्दी, नमक, मिर्च जो है वो अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड करेंगे। और लास्ट में जो है सूखी मेथी और क्रीम ऐड करनी है आपने 2-2 चम्मच के करीब, और उसको गार्निश करके वो भी सर्व कर देंगे हम रोटी या नान के साथ। बिल्कुल सही, इतनी मुस्कुराहट के साथ आप काम कर रही हैं तो आप काम करना शुरू करें। हम पहले ड्रिंक सर्व करेंगे एंड देन सो ऑन एंड सो फोर्थ। अच्छा जी, सो खवातीन आज़ाद 14 अगस्त करीब है और ऑब्वियसली आपको मालूम है कि हम झंडियों के साथ अपने घरों को भी सजाते हैं, मुख्तलिफ बिल्डिंग्स इतनी खूबसूरत लग रही होती हैं, अपना अपना एक अंदाज़ होता है। मुझे तो याद है कि मैं बचपन के अंदर घर के बाहर हम झंडियाँ भी सजाया करते थे, बड़े बड़ा झंडा भी होता था। हुमा आपके क्या होता था बचपन के अंदर खासतौर पर शौक? झंडियाँ स्पेशली लगाना सबसे बड़ा मसला होता था और उसके बाद बारिश हो जाती थी। हाँ यकीनन, और बारिश हो जाती थी, बारिश हमेशा होती थी मेरे बचपन में, 14 अगस्त को बारिश तो होती होती थी। और फिर मुझे अभी भी याद है कि बड़े सब कहते थे कि झंडियां मत लगाओ, बारिश हो जाएगी, ये हो जाएगा, लेकिन हम कहते थे ये कैसे, इनको प्यार ही नहीं है शायद वतन से, ये हमें झंडियां ही नहीं लगाने दे रहे। तो अब जब हमें कहना पड़ता है बच्चों को कि बेटा झंडियां नहीं लगाएं, उससे बेहतर है कि आप कोई पिक्चर ड्रॉ कर लें या कुछ ऐसी चीज़ जो इनडोर हो और वो सेफ भी रहे नेक्स्ट ईयर के लिए स्पेशली, तो वो कर लें तो ज़्यादा बेहतर। तो अब एहसास होता है कि नहीं, तब बड़े सब सही कहते थे कि झंडियाँ नहीं लगानी चाहिए, और स्पेशली जब बारिश के बाद मुझे ऐसे लगता है कि वो वेस्ट हो जाती हैं। बिल्कुल, और हाँ, और एक और खास तौर पे जिस तरह हुमा ने भी पॉइंट आउट बात की, खवातीनों से जब हम सेलिब्रेट कर लेते हैं 14 अगस्त, ये मैं इसलिए पहले बता रही हूँ कि आपके जहन में ये बात हो, तो झंडे जब आपने सजा लिया 14 अगस्त के बाद 15 अगस्त ऐसे, अब आपने जब उतारने झंडे तो झंडे की बेद भी नहीं करनी चाहिए, एक रिस्पेक्ट का एलिमेंट रहना चाहिए। हम अक्सर देखते हैं वो ज़मीन पर पड़े होते हैं, टेरिस पर नीचे उड़ के जा रहे होते हैं, सो वो रिस्पेक्ट का एलिमेंट अपने झंडे के साथ वो खास तौर पर कायम रहना चाहिए। और बच्चों के अंदर ये ज़रूर तरबियत का हिस्सा बनाएं कि उनको ये इल्म हो कि जो झंडा है उसकी एक रिस्पेक्ट होती है, इस मुल्क की कितनी रिस्पेक्ट है, इस मुल्क की कितनी अहमियत है, इन तमाम बातों का खास तौर पे ख्याल रखना चाहिए। क्योंकि मैंने अक्सर ये फील किया है कि वो फिर झंडे इधर पड़े हुए होते हैं, कोई गिर रहा होता है, छोटी छोटी झंडियाँ। सो प्लीज़ मेक श्योर कि आप इंजॉय भी करें, सेलिब्रेट भी करें, लेकिन साथ ही साथ इन तमाम चीज़ों का भी खास ख्याल रखें। अच्छा जी, सो बातचीत का सिलसिला जारी है। ब्रंच एट होम के फेसबुक पेज के ऊपर मैंने एक टीज़र दे दिया था कि आज कौन आने वाले हैं, लेकिन उनका तारुफ कराने से पहले, उनको ऑफिशियली बुलाने से पहले, मेरे ख्याल में एक गाने की तरफ बढ़ेंगे। और ये नौजवान नस्ल की नुमाइंदगी कर रहे हैं एंड ही इज़ अ यंग टैलेंट, और आपको मालूम है ख़वातीन आज़ाद के पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क हमेशा यंगस्टर्स को एक प्लेटफॉर्म मुहैया करता है, प्रोवाइड करता है, ताकि वो अपने फ़न का मुजाहरा करें। तो मैं चाहूँगी कि हम पुरजोश तरीके से इनका इस्तकबाल करें। हमारे साथ मौजूद हैं बिलाल खालिद और सुनाएंगे आज एक खूबसूरत सा गाना। आ जाइए बिलाल। आसा तेरी अज अख पल पल रोई, दिल दे आखे लगे मैंने ना दी नींदर खोई, आसा तेरी अज अख पल पल रोई। मार मुकाया हिजरा सताया, जग जग राता अख पल भी न सोई।
जी खुश आमदीद, वेलकम बैक वंस अगेन खवातीन हज़रात, थैंक यू सो मच। बहुत सारे मैसेजेस हमेशा की तरह पहले से ही आना शुरू हो जाते हैं, यही वो प्यार और अपनाइयत है जिसकी वजह से हम आपके लिए लाइव प्रोग्रामिंग लेके आते हैं। जी सो नाउ अपने गेस्ट का ऑफिशियल तारुफ कराऊंगी। जी आपको मालूम है प्रोग्राम स्टार्ट होने से पहले हमने एक टीज़र दिया था कि हीर मांझा जो 12 अगस्त को सिनेमाघरों की स्क्रीन की जीनत बनने वाली है फिल्म स्टार स्टडेड कास्ट के साथ, उसकी कास्ट हमारे साथ मौजूद होगी। तो अभी एपिसोड्स में लोग आ रहे हैं, पहली एपिसोड में दो आए हैं, दूसरे एपिसोड में कास्ट भी मेम्बर्स आएंगे, लेकिन हम जल्दी से पहले तारुफ कराते चलें। सो जो मेरी पहली मेहमान शख्सियत है, ही प्लेज एन इंटेग्रल रोल हीर मांझा के अंदर। इनसे पहले ये थिएटर भी कर चुके हैं, अभी ये आए थे, मेरी इनसे पहली मर्तबा मुलाकात हुई तो मैंने इनसे कहा कि आप कहीं थिएटर तो नहीं करते, वो प्रोफेशनल बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाता है, एंड ही इज़ डन एक्टिंग फिल्म्स के अंदर भी। सो ये इनकी थर्ड फिल्म है। सो वील वेलकम मोजेस हसन, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, थैंक यू सो मच, इट्स अ कॉम्प्लीमेंट फॉर मी कि आपने बोला मुझे कि देख के थिएटर का बंदा लग रहा हूँ, मुझे पहली बार तो अच्छा कॉम्प्लीमेंट मिला, काश मेरी माँ मुझे ऐसे कॉम्प्लीमेंट देती मैं तो और फलो फिलो हो जाता। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, उनकी दुआओं की वजह से। एन एडवांस 14 अगस्त मुबारक हो। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, इनके साथ तशरीफ रखते हैं, अगर ये मुझे ना बताते कि ये प्रोड्यूस कर रहे हैं और इनको पैसे खर्च करने का शौक है तो मैं समझती कि ये भी एक्ट कर रहे हैं, बट ऑब्वियसली प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन एक बड़ा सीरियस खवातीन औज़ार डिपार्टमेंट होता है। इनकी अगर बात करें, पहले भी ये फिल्म्स को प्रोड्यूस कर चुके हैं एक टीम के साथ और टीम को लेकर चल रहे हैं। सो वन ऑफ द मेन प्रोड्यूसर्स ऑफ हीर मांझा इज़ हियर विद अस। सो हम वेलकम करेंगे आरिफ लखानी साहब को। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। 14 अगस्त इन एडवांस मुबारक। आपको भी बहुत ज्यादा। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक शुक्र। अच्छा जी, सो बाकी दो टोटो में आ रहे हैं? जी जी, मुझे नजर आ रहे हैं। आ रहे हैं नजर। अच्छा, माइक लगा तो मुझे बता दीजिएगा, ठीक है? अच्छा जी, साथ ही हमारी एक और मौजूद मेहमान है, उनका भी तारुफ कराते चलें। सिंगिंग की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम, जो जिन्होंने टीवी पे भी काम किया, रेडियो पाकिस्तान के साथ मुंसलिक रहीं, उसके अलावा आप पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क पे भी इनको देखते रहे। एक ब्रेक ली, ब्रेक के बाद फिर दोबारा वापस आईं और अब हमने सोचा कि इनको प्रोग्राम में बुलाया जाए। और आपको मालूम है कि मौसीकी एक बड़ा इंटेग्रल पार्ट है ब्रंच एट होम का, सो इनकी लाइव सिंगिंग भी होगी। हमारे साथ मौजूद हैं उज़्मा बेग। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। भाई सेम हियर। अच्छा जी, सो अच्छा माइक लग गया तो फिर अच्छा आप तारुफ कराएंगे, मैं तो अपना वाला करवा दूंगी, आप अगर करवाना चाहें तो। जो बिल्कुल, तो जो मुझे अभी नजर आ रहे हैं वो मेरी को प्रोड्यूसर हैं, ठीक है, इस मूवी की एक्ट्रेस हैं, इसके अलावा उन्होंने काफी सारी मूवीज और की हैं, ड्रामों में आपने बहुत ज्यादा इनको देखा है। हमारे लिए घर की बात है, ठीक है, जनरली व्हेन वी गो इन द क्राउड, लाइक लास्ट नाइट वी वर इन अ मॉल वेयर अबाउट 10,000 पीपल जस्ट वांटेड टू get a selfie with her. अच्छा भाई, अब मैं अपना वाला तारुफ करा दूं। सो पाकिस्तान की वन ऑफ द सुपरस्टार्स वी हैव एंड वन ऑफ द इस उम्र के अंदर प्रोडक्शंस भी करी, ये बड़ी अमेजिंग सी बात है। लेकिन अगर टीवी स्क्रीन की बात करें, प्लेज में शी इज आई मीन शी इज रूल्ड एंड शी स्टिल इज, एंड फिल्म्स की बात करें शी इज ऑलवेज गिवन सुपर डुपर हिट फिल्म्स। आप सबकी बहुत ही फेवरेट चहीती वी हैव विद अस, क्लैपिंग होनी चाहिए फिर पता चलेगा कितनी आप लोगों की हार्मनी है। हरीम फारूक, प्लीज आइए। थैंक यू सो मच हरीम फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। 14 अगस्त पहले से ही आपको मुबारक हो। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। एंड हम आपको सोशल मीडिया पे देखते रहते हैं, फॉलो करते हैं, एंड यू हैव लॉस्ट मोर वेट नाउ। आई हैव, थैंक यू, है ना, एंड दैट्स अ जर्नी इटसेल्फ। Yes. उसका एक और एपिसोड हो सकती बिल्कुल, है बिल्कुल। अच्छा, लेकिन इतनी सी उम्र के अंदर प्रोडक्शंस भी हो रही हैं, एक्टिंग भी हो रही है, आप ही से मैं स्टार्ट करूंगी, कैसे हरीम, मतलब आपकी उम्र के अंदर सिर्फ एक्टिंग पे ज्यादा फोकस होता है? मैंने जब शुरू किया था काम तो ये अम्मी अब्बू का कहना था कि जब जिसमें दिल हो वो काम करो वरना ना करो, और जिस काम में दिल हो तो उसमें आप यू गो ऑल द वे, वो फिर आप शौकिया नहीं करते, ठीक है। तो आई एम हेयर टू स्टे, मेरा वो वाला नहीं है कि बस कुछ साल एक्टिंग की और बस फिर ओके अल्लाह हाफिज खुदा हाफिज। अच्छा ओके, सही है। तो वो इसमें प्रोडक्शन इज समथिंग जो कि इवेंचुअली मुझे करनी थी। इमरान काजमी हुज अ पार्टनर एज वेल, ही क्या कहते हैं, मेरे बचपन के दोस्त हैं वो और बिल्कुल भाइयों जैसे हैं। तो जब मैंने एक्टिंग, उन्होंने स्याह बनाई थी उस बिल्कुल सही, तो उन्होंने जब क्या कहते हैं उसके स्याह के बाद दूसरी फिल्म बना रहे थे तो उन्होंने कहा कि तुम प्रोडक्शन क्यों नहीं करती, वाई डोंट यू पार्टनर अपना। मैंने कहा हाँ, वैसे मैं क्यों नहीं करती, मुझे कोई वजह नहीं नजर आई ना करने की, इस टाइम पर ना शुरू करने की। बहुत लोगों ने कहा कि ये एग्जैक्टली कि यू नो कि तुम एक्टिंग करियर ख़राब हो जाएगा तुम्हारा अगर तुम प्रोडक्शन शुरू कर लोगी, कभी हीरोइन नहीं आ सकोगी अगर तुम प्रोडक्शन शुरू कर लोगी। तो मैंने कहा नहीं यार, करना है, करना तो है, एक शौक है, एक दिल है किसी चीज़ में,
पाकिस्तान का नाम रोशन करना है एंड आई थिंक सिनेमा एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो पूरा इमेज चेंज कर सकता है इंटरनेशनली पाकिस्तान थिएटर भी है किससे स्टार्ट करें आरिफ साहब से करें या पहले आरिफ साहब पेमेंट हो गई सबको जो असल चीज होती हो गई ये बताएंगे प्लीज बताइएगा बिल्कुल बिल्कुल पेमेंट सारी टाइम पे हुई है अल्लाह का शुक्र क्लैप हो जाए भाई मगर पेमेंट कुड बी इन काइंड एज वेल राइट अच्छा ओ यस तो मे बी इन काइंड की वजह से काइंड नहीं प्लीज काइंड तक ना रखें काइंड बहुत है हम लोग सब लोग काइंड हैं अल्लाह का शुक्र हमें काइंडनेस की जरूरत नहीं है हां हमें काइंड होना चाहिए कैश और चेक भी होना चाहिए काज आजम भी मुझे बड़े पसंद हैं अच्छे लगते हैं उनकी मेरी चाहता हूं मेरे वॉलेट में वो बहुत सारे हैं मल्टीपल हों अलग अलग कलर के हों इसलिए हमने आपकी पेमेंट रोक ली बिल्कुल बिल्कुल सही बिल्कुल सही ये अभी का डिसीजन है अभी अभी डिसाइड किया है ना प्लीज अरे प्लीज आप काइंडनेस पे गौर करें आप उसको तरजीह अरे बहुत काइंडनेस है वालदा ने काइंडनेस दी बाप ने रोने दिया बाप ने ये तो कुछ और ही घरेलू माहौल शुरू हो गया अच्छा एक सवाल आप तीनों से मैं करूंगी एक अमूमन ऑब्वियसली ये बहुत अच्छी बात है कि पढ़े लिखे लोग प्रोफेशनल लोग इवन यू नो जो लोग नया नया स्टार्ट ले रहे हैं इंडस्ट्री के अंदर आ रहे हैं डायरेक्शन कर रहे हैं एक्टिंग कर रहे हैं म्यूजिक इंडस्ट्री में अपना नाम बना रहे हैं बट एक आम तासुर ये भी आया कि रिवाइवल और सिनेमा के अंदर जो फिल्म्स बनना शुरू हुई वो टेली फिल्म्स की तरह प्रेजेंट हुई म्यूज़िक भी अच्छा था लेकिन प्रेजेंटेशन उस तरह नहीं थी लोग अक्सर कहते थे कि वही टीवी स्टार्स अगर फिल्म में आ रहे हैं तो फिर स्टार्स आया वो फिल्म्स के होंगे कि नहीं आपकी फिल्म मैं बल्कि हरीम आपसे पहले पूछते हैं फिर कितनी डिफरेंट है जो टेली फिल्म वाला एक नैरेटिव शुरू हुआ था वो आइट से कि शुरू में जब फिल्म्स बनना शुरू हुई थी तब हुआ था क्योंकि हमारी फिल्म इंडस्ट्री जो है वो तो मर गई थी लिटरली इट वाज डेड फॉर इयर्स राइट हमने किस में इवॉल्व किया हमने ड्रामा में इवॉल्व किया तो जब हमने सिनेमा का रिवाइव किया तो बहुत सारी चीज़ें ड्रामा से इंस्पायर्ड थी बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोग जो ड्रामास बना रहे थे वही फिल्म की तरफ ज़्यादा आए देयर आर वेरी फ्यू इंडिपेंडेंट प्रोड्यूसर्स और एक्टर्स जो फिल्म की तरफ आए आई टेक क्रेडिट फॉर दैट क्योंकि आया के फिल्म ने जब सयाह शुरू की तो हम में से कोई भी ड्रामे का नहीं था तो शायद हमें आइडिया ही नहीं था कि ड्रामा बनता कैसे होता कैसे राइट लेकिन जो लोग उस टाइम पे ड्रामे से आए ऑब्वियसली उन्होंने आके फिल्म पे सीखा वी हैव लॉस्ट आवर टेक्नीशियंस हमारे पास राइटर्स ख़त्म हो गए हमारे पास एक्टर्स ख़त्म हो गए फिल्म के हम भूल गए फिल्म होती क्या थी अभी जो भी कर रहा है ना इतने दिल से और इतनी मेहनत से कर रहा है कि अब फाइनली जाके हम आहिस्ता आहिस्ता इवॉल्व होना शुरू हुए कि हमारी फिल्म्स जो हैं वो फिल्म्स लगना शुरू हो सही और उसका प्रूफ आपका पिछला साल है जहाँ पे पिछले दो साल जहाँ पे हर ऑलमोस्ट एवरी फिल्म हैज डन ग्रेट बिजनेस मतलब लोग देखने आए हैं अनडाउटेडली बिल्कुल नहीं अनडाउटेडली लेकिन एक बात एंड देन वी वांट स्टार्स लाइक सुल्तान राही साहब वी वांट स्टार्स लाइक मुस्तफा कुरैशी साहब अंजुमन जी देन रेशम ये स्टार्स थे और हैं हमेशा रहेंगे अब आपको लगता है आरिफ साहब के पोटेंशियल है अब जो एक नई लॉट काम कर रही है कंटिन्यू द थॉट दैट शी स्टार्टेड जो आपका सवाल था कि टेली थिएटर की जो मूवीज़ होती हैं उसकी तरह एक मिनी सीरीज़ लग रही थी मूवीज़ बिल्कुल जैसे उन्होंने कहा स्टार्ट में और कोई ऑप्शन नहीं था यही तरीका था फिर से लोगों को सिनेमा में लाने का बट वी आर वेरी कॉन्शियस अबाउट इट नाउ हम ये रियलाइज़ करते हैं कि एक आदमी जो 800 रुपये स्पेंड कर रहा है और घर में उसको फ्री में ड्रामा मिल रहा है तो वो क्यों 800 रुपये स्पेंड करेगा तो अगर आप हमारी पिछली मूवी या उससे पहले वाली मूवी या ये मूवी भी देखेंगे तो उसमें प्रॉपर एक्शन सीक्वेंसेस हैं उसमें गाने प्रॉपरली पिक्चराइज हैं एक कमरे के अंदर मूवी नहीं बनी हुई है To make any commercial movie today to its fullest, the cost is maybe 5 times more than a drama or a telefilm that's made. And I think anyone who does not know the difference will not be successful today because public badi intelligent ho gayi hai. Wo ye realize kar rahi hai ki inko main 800 rupaye nahi dunga agar ye cheez main ghar mein free mein dekh sakta hu. Bilkul sahi. So I think humne in cheezon ko conscious hote hue rakha hai. और जहाँ तक आप नए स्टार्स की बातें कर रहे हैं स्टार्स बनते हुए टाइम लगता है ठीक है तो स्टार्स बन रहे हैं जैसे हमारी लास्ट दोनों फिल्म में कास्ट सेम है बीच में एक ड्रामा भी था उसमें भी कास्ट वही थी अली रहमान जो हमारे एक्टर हैं ही वॉज इन इवन द थर्ड फिल्म दैट वी हैड आई थिंक मैं उसका जो ट्रांजिशन देख रहा हूँ लास्ट 4 साल के अंदर मुझे याद है 4 साल 3 साल पहले अगर कहीं अली रहमान गुजर जाते थे तो लोग कहते थे अच्छा ठीक है कहीं देखा है इसको हाँ. अब अगर मैं उसके साथ एयरपोर्ट पर वॉक कर रहा हूँ सिर्फ यहाँ नहीं अगर मैं उसके साथ डैलस एयरपोर्ट पर भी वॉक कर रहा हूँ तो 20 लड़कियाँ या लड़कियाँ कहेंगे अली रहमान हरीम फारूक एक सिर्फ एक छोटा सा इंसिडेंट रेट करूंगा मैं इनके साथ ह्यूस्टन एयरपोर्ट पे था अच्छा, और इनकी बैग घूम गई ओके तो हमने वही लाइन में लगे रिपोर्ट लिखाने के लिए वहाँ जो खातून बैठी थी वो आई पीछे और वो कहती ये वो तो नहीं है वो जो मूवी में थी वो दोबारा फिर से या उस मूवी में हरीम फारूक
So that tells you that those stars are already getting made. Bilkul sahi. So we've already at a stage where these people are now recognized as people you want to see. Bilkul sahi. So film ka medium is larger than life, and you've worked in theatre as well. So theatre to ek aisi, main samajhti hu ki training ki jagah hai ki aapko puri body language, expressions, everything, utar chadhao, aapki awaaz ka kitna hona chahiye, stress kahan pe dena hai, pause kahan pe dena, wo training hoti hai, and you're blessed is hawale se. So stars ban rahe hain. बिल्कुल साथ बन रहे हैं. मेरा पहला प्ले था भी हरीम के साथ ही, जो मैंने दुनिया का पहला जिंदगी का पहला कमर्शियल दुनिया का तो नहीं, आपकी जिंदगी मेरी जिंदगी का दुनिया का तो नहीं ना, मेरी दुनिया जो है उसके अंदर सबसे पहला प्ले था. ठीक, बिल्कुल. मैंने हरीम के साथ ही किया था. और मैं जो बाकी टीम से मिला, इमरान भाई, अश्फर भाई जो हमारे डायरेक्टर हैं फिल्म के, वो मैं आई वॉज राइटिंग अ डिसर्टेशन. मैं इंडस वैली में पढ़ रहा था और मैं डिसर्टेशन लिख रहा था रिवाइवल ऑफ पाकिस्तानी सिनेमा. ओके. तो उसके ऊपर आई मेट दीज गाइज और मुझे उस दिन रियलाइज हुआ कि अगर कोई फिल्म रिवाइव कर सकता है तो उस दोस्त पीपल हैव टू बी रियली क्रिएटिव एंड इमेजिनेटिव, बिकॉज फिल्म इज लार्जर देन लाइफ. अगर आप ये बंदा सोच रहा ही ड्रामे की तरीके से है तो वो फैंटेसी क्रिएट ही नहीं कर सकता कि आप क्रेव करें कि आप मुझे ये चीज़ आके सिनेमा में देखनी है. बिकॉज ड्रामा जो है, ड्रामा इज वेरी कॉमन. ड्रामा नॉट एज इन ड्रामा, मैं ड्रामा बोलूँगा ड्रामा ड्रामेटिक चीज़ है, बहुत कॉमन है. तो आपको लार्जर देन लाइफ और फैंटेसी और आपको अपनी इमेजिनेशन को अगर चैलेंज करना होता है तो यू मेक अ फिल्म. और आप उसका पहली बात तो सबसे बड़ी कौन सी स्क्रीन है, पूरी दुनिया में सबसे बड़ा मीडियम क्या है, स्क्रीन का सिल्वर स्क्रीन सबसे बड़ी वो है, फिर छोटी होते होते आपके फोन में आता है. तो जो सबसे बड़ी स्क्रीन होगी सबसे ज्यादा अटेंशन वही ग्रैब करेगी. बिल्कुल सही. और तो सॉरी एक और चीज ऐड करूंगी, जहाँ तक स्टार्स की बात है, एज ए सेट की ड्रामा इंडस्ट्री ही थी हमारी इतने सालों से. जितने भी स्टार्स बने हैं पाकिस्तान से, जितने भी इंटरनेशनल लेवल पे भी जिन्होंने प्रमोट किया है पाकिस्तान को, रिप्रेजेंट किए, वो ड्रामा से ही बने हैं. राइट, लोग अभी भी ड्रामा एक्टर्स को फिल्म में देखना चाहते हैं, बट इट ऑल डिपेंड्स कि किस तरह देख रहे हैं, किस कैरेक्टर में देख रहे हैं. इज़ इट दैट फिल्मी, इतना फिल्मी है कि आप कहें कि यार ठीक है, अगर मैं हरीम फारूक को इस फिल्म की स्क्रीन पे देख रहा हूँ तो मुझे इस तरह की वो ड्रामा की स्क्रीन पे नहीं नज़र आएंगी. Okay. वो मुझे नहीं मिलेंगी. दिस इज़ इट फॉर मी. यही मैं इनको इस तरह से फिल्म पे ही देख सकता हूँ. तो वो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सेकेंडली, वी मेक श्योर कि हम लोग फ्रेश फेसेस इंक्लूड करें, बिकॉज इट नीड्स टू बी अ मिक्स एंड मैच. एक आपकी स्टार वैल्यू होती है और एक आपकी स्क्रीन वैल्यू होती है. कितना टैलेंट है हमारे पास जो ज़ाया हो रहा है, जो लोगों को नहीं पता, जिनको चांस नहीं मिलता, बिकॉज पीपल फेल टू रियलाइज कि इस वक्त हमारी फिल्म में फ्रेश फेसेस कितने इंपॉर्टेंट हैं. वी नीड टू गिव दैट फ्रेश फील कि ये फिल्म के लोग हैं, इन्होंने कोई ड्रामा नहीं किया हुआ, इन्होंने ये फिल्म से ही शुरू करेंगे, क्योंकि इनकी प्रेजेंस बहुत अच्छी है, इनकी परफॉर्मेंसेज बहुत अच्छी हैं. हीर मांझा में, अगेन स्टार्टिंग फ्रॉम सियार टिल हीर मांझा, और स्पेसिफिकली अभी बात करूँगी क्योंकि हमने वी हैव यूज्ड कैमियोज एज वेल. ओके. हमने बिल्कुल, हमारे साथ आबिद अली सर हैं इसमें, मिकाल जुल्फिकार हैं, अली काजमी हैं, आमना शेख हैं, ये सारे ड्रामा एक्टर्स हैं, बट देर ऑल इन डिफरेंट कैरेक्टर्स जो फिल्म की स्टोरी को कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं. अलॉन्ग विद दैट वी हैव फ्रेश फेसेज, जिस तरह हमारे पास मोजेस हसन है जिन्होंने हमारे साथ पहले पर्ची की थी. सर शुमाइल खटक हमारे साथ एक लड़का नया है, उन्होंने किया था. वी मिक्स एंड मैच ताकि जो एक एक फिल्म की फील आनी चाहिए ना वो आ जाए. बिल्कुल सही है कि नए लोगों को भी मौका दें एंड सीनियर्स को भी साथ ही साथ उनके तजुर्बे से सीखना बहुत जरूरी है. एज यू सेड कि हमारे लेजेंड्स हैं ये लोग, रेशम जी, आबिद अली सर, रीमा जी, दे ऑल दीस पीपल, स्क्रीन सजती थी और है. आई मीन पीपल वांट टू सी मुस्तफा कुरैशी साहब जब आते हैं, अंजुमन जी आए, रेशम कामदार, रेशम इज माय ऑल टाइम फेवरेट, सो यू नो स्क्रीन सजती अनडाउटेड. इनफैक्ट वन ऑफ द रीजंस हमने ज़ारा शेख जी को उनका कैमियो हमने गाने में कराया, बिकॉज वी वॉन्ट टू सेलिब्रेट आर लेजेंड्स. आबिद अली सर को जिंदगी अजाब कर दी मैंने उनकी, मैंने कहा आप करेंगे आराम में, बिकॉज वी वॉन्ट टू सेलिब्रेट आर लेजेंड्स. ये लोग डिजर्व करते हैं अब न्यू एज सिनेमा में सामने. बिल्कुल सही. और एक क्लैप हो जाए तमाम इन लेजेंड्स के लिए जिन्होंने हमारे इंडस्ट्री पे राज किया और अभी भी करें. अच्छा जी, एक और आपके साथी मेंबर हैं. अब माइक अगर उनको लग गया कि नहीं, माइक लग गया, अच्छा जी उनका तारुफ मैं भी करवा दूंगी. आप हरीम अपनी अंदाज में पहले करा दें, फिर उसके बाद मैं करा दूंगी. मैं अपने अंदाज में, मतलब आप कुछ इनके बारे में कहना चाहें फिर उसके बाद. हाँ, हमारे अगले मेहमान जो आ रहे हैं उनके बारे में हम क्या कहें. एक बहुत अच्छे इंसान, एक स्टार हैं आपके मुल्क के, उन्होंने रिप्रेजेंट किया है पाकिस्तान को हर जगह.
आंखें उनकी बिल्कुल कांचे जैसी हैं। हम कहीं जाते हैं लड़कियां पीछे पड़ जाती हैं। बिल्कुल सही। और ये बार बार नीचे देख रही हैं बात करते हुए, तो फिर मैं पकड़ लूंगी यहाँ से क्यू और मैं पकड़ूंगी आगे बात को लेकर पढ़ूंगी ऑब्वियसली। हाँ बिल्कुल। और इट्स वन ऑफ द लीडिंग स्टार्स वी हैव एंड ऑब्वियसली टीवी इंडस्ट्री की भी बात करें आप, इनको मुख्तलिफ रोल्स के अंदर बड़ी खूबसूरती के साथ किरदारों को निभाते हुए देखते हैं। नेगेटिव रोल भी आजकल एक इनका बड़ा अच्छा, नेगेटिव तो नहीं बट उस पर भी बात करेंगे, वो हस्बैंड का जो कैरेक्टर, बट फिल्म के अंदर बहुत सा काम कर रहे हैं। सो लेट्स वेलकम, आपकी तालियों में प्लीज, बहुत सारी तालियां और ग्रैंड सा म्यूजिक होगा, अली रहमान। अस्सलाम वालेकुम, प्लीज आइए अली। मेरे अलावा कोई नहीं आपके लिए उठा, आपने ये देखा है? मैं अब मैं बैठ जाऊं या ना बैठूं? नहीं नहीं प्लीज बैठे। अच्छा बस, नहीं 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 प्लीज नहीं बैठ। थैंक यू सो मच। तो आदत हो गई है। हैं? अच्छा, मुझे आदत हो गई। ये घर की मुर्गी दाल बराबर वाला, तो बिल्कुल वही चीज है। यही है, यही है। अच्छा बताएं कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। थैंक यू फॉर हैविंग मी। सो हम फिल्म के हवाले से भी बात कर रहे हैं, सो अपने रोल के बारे में पहले बताइएगा थोड़ा। मेरे फिल्म में रोल का नाम है कबीर। ओके। और बेसिकली आर्किटेक्ट है और वो एक काफी एम्बिशियस सा लड़का है जो हर चीज खुद करता है, मतलब कि मेहनत करता है बहुत ज़्यादा, चाहता है कि टॉप पे पहुँचे और पहुँच रहा है बहुत जल्द। उसके पास सब कुछ है और अपनी मेहनत और हार्ड वर्क से ही उधर पहुँचा है। मैं उसकी ये बिलीफ ये है कि मतलब कि पहले कुछ बन के कुछ बन जाए फिर उसके पास ज़िंदगी के बारे में सोचना है और आगे बढ़ना है। और उसी में वो भूल जाता है कि उसके इर्द गिर्द में उसके जो प्यार करने वाले उससे लोग हैं, जो उससे मोहब्बत करते हैं, जो उसके उसके लिए केयर करते हैं, वो उनको ज़्यादा टाइम नहीं दे पाता। मैं इसका बेस्ट फ्रेंड जेरी भी यही कंप्लेन कर रहा होता है। ठीक है कि तुम बेस्ट फ्रेंड की कंपनी की वजह से ऐसा? नहीं बस ये बेस्ट फ्रेंड बचपन से होता है। अच्छा। फिर डिफरेंट स्कूल्स में चले जाते हैं मगर बचपन से जेरी जो है ना उसे जानता है। ठीक है। तो उसे यही कहता है कि तुम भूल जाते हो हर चीज ना, तुम हर चीज में मतलब कि तुम याद ही नहीं रहते। तो वो ही टेक्स एवरीवन फॉर ग्रांटेड बिकॉज़ वो अपने दिमाग में अपनी करियर के साथ इतना इन्वॉल्व रहता है। ओके। और बस हमेशा बैड लक का शिकार होता है। सही। आगे मैं नहीं पूछूंगी इसलिए क्योंकि पूरी स्टोरी बता देंगे ना, बस अब यहां तक। नहीं तो सिर्फ शुरू है। शुरू बस। हां बस यहां पे हम फुल स्टॉप देंगे, बाकी स्क्रीन पे लोग देखेंगे। बट बहुत अच्छा गया है। दूसरे स्टेज जिसने हमें रोक दिया है यहां पे, बहुत अच्छा किया। और आई एम ट्राइंग टू बी आई एम ऑन योर साइड। सो हां बिल्कुल सही। अच्छा सो टीवी पे भी काम बहुत सारा हो रहा है आजकल, एक जालिम शोहर, सेल्फ ऑब्सेस्ड शोहर का रोल भी। मैं सुन रहा था आपने कहा कि नेगेटिव रोल शोहर का, इतना शोहर नेगेटिव नहीं होता। हाँ, नहीं लेकिन ये सेल्फ ऑब्सेस्ड वाला, बट यू आर नॉट एट ऑल लाइक दैट। आपने मुख्तलिफ जो पहले रोल्स किए, सो ये थोड़ा चैलेंजिंग भी था, डिफरेंट तो हमसे पूछना चाहिए। अच्छा कि अगर वो इस तरह के है या नहीं है। अच्छा आप बताएं पहले। आपके साथ रहता नहीं हूं ना 24 घंटे। आपको क्या पता? नहीं मैं अभी कह नहीं सकता, अभी प्रमोशन के कुछ दिन बचे हैं। अच्छा बिल्कुल सही। लेकिन ये वाला रोल कितना डिफरेंट रहा है और आपको क्या लगता है कि एज एन एक्टर कितना जरूरी है अपने रोल्स के अंदर वेरिएशन लेके आना, हर किस्म का किरदार निभाना? देखिए रोल किया ही इसलिए क्योंकि मैं वेरिएशन चाहता था। ऑलरेडी दो तीन ऐसे बेचारे रोल कर चुका था जिसमें वो नहीं होता बेचारा लड़का, और मैं नहीं चाह रहा था कि अब उस एक और मैं इस तरह का रोल करूँ। लकीली मुझे ऑफर किया ये रोल एक्सेप्ट करने से कुछ महीने पहले उन्होंने, मोमना दुरैद ने बड़ा बिलीव किया मेरे अंदर, उन्होंने कहा कि बस तुमने ही करना है और किसी ने नहीं करना। तो थैंक यू मोमना, और उसने बड़ा पुश करके ना मुझे कहा कि ये करना है आपने। फिर मैंने जब रोल पढ़ा तो ऑब्वियसली मुझे इतना, इसमें दो रोल हैं, इसमें एक वो दूसरा लड़का भी है जो अच्छा, इज अ गुड बॉय, ठीक है, और मुझे ये रोल चाहिए था क्योंकि ये इतना डिफरेंट सा है, इसके लेयर्स बहुत हैं, क्योंकि ये लड़का समझता नहीं है कि ये ही इज नॉट, ये जानबूझ के बुरा बन नहीं रहा, सही, इसकी अपब्रिंगिंग ही ऐसी है, ठीक है, तरबियत ऐसी हुई कि बड़े हमारे माशरे में बड़े मर्द होते हैं जो जिनको बचपन से सिखाया जाता है कि यार ये तो बड़ा मजाक किया, ये कुछ भी कह दो, इनकरेज किया जाता है कि अपने जो बैड बिहेवियर है उसको पत्थर पत्थर करता रहे। बिल्कुल सही। सो वो मैसेज आप पोर्ट्रे प्ले के थ्रू कर रहे हैं कि आप कैसे प्ले करना बड़ा इंटरेस्टिंग था मेरे लिए। बिल्कुल सही है। और सोसाइटी बताना भी, ये मैसेज बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये जो टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी है, ये नार्सिसिज्म जो है, ये एग्जिस्ट करता है, ठीक है, और हम ऐसी चीजें कह जाते हैं नॉर्मल दिनों में जो हमें पता नहीं होता ये क्या कपड़े पहने हैं, मगर हमें पता नहीं चलता कि इसका इफेक्ट दूसरे को क्या है। सो यू हैव टू बी केयरफुल एंड एक पॉजिटिव मैसेज। बिल्कुल सही।
जी खुश आमदीद, वेलकम बैक वंस अगेन ब्रंच एट होम में, हमेशा की तरह बहुत शुक्रिया। बहुत सारे अब मैसेजेस आ रहे हैं, ये बड़ा मसला सा है, मेरे भी सवालात हैं ऑडियंस, आप मेरा भी एक सवाल है। क्या ये खुशबू बहुत मजेदार आ रही है, क्या पक रहे हैं आप? ये मुझे नहीं पता, को खिचड़ी सी पकड़ी है आपने, जाके देखना है तो देख लें, बिल्कुल मैं देख सकता हूं। नहीं तो आपको क्या लगता है कि आप उठ नहीं सकते? वो डांट देंगे, ओ क्यों नहीं डांट, प्लीज जाइए, मैं डांट पर पिटती है सलमे जगह पे। आप हरकतें ऐसी करते होंगे ना फिर? जी मैंने क्या इतनी मासूम सी के खाना क्या आएगा, मैं सिर्फ इतना पूछना है। बाकी में ये मासूम है कि नहीं, आप जाएं देखें क्या बन रहा है, हुमा बताएं। अच्छा मिंट लस्सी बनाई है अभी मैंने, हाँ। और बाकी जो है शाही टुकड़े बने फ्रिज में रखे हैं, जब वो ठंडे होंगे वो भी सर्व करेंगे, ठीक है। लेकिन मिंट लस्सी अगर अभी चाह रहे हैं तो आप ले सकते हैं। वैसे तो ब्लैक कॉफी की फरमाइश हुई हुई है, उससे पहले लस्सी मेरे ख्याल में जुल्म सा हो जाएगा। हाँ, जो जिसमें तेल है और जो अच्छा, पक रहा है। लेकिन वैसे ले आए हम मुझे अली के लिए, आप ले ले। हाँ। ओह श्योर, पूरी ट्रे लेके आऊं? अच्छा चले, थैंक यू, क्लैप तो एक हो जाए, मतलब ही इज बीइंग सो नाइस एंड काइंड, लुक एट हिम, बिल्कुल सही। ये गिरा नहीं, मैं सर सर योर मिंट इज हियर, ओह हरीम फारूक योर मिंट इज हियर, नाम जरा जल्दी से शामिल करें जिन लोग, जो लोग हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, मुनीर अहमद है, थैंक यू सो मच, आसिफ जोरा है, सरगोदा से मैसेज कर रहे हैं, अफाक महमूद अब्बासी है, थैंक यू सो मच, जुनैरा है, तनोली, आई होप के मैं तलफ़ सही आपके, तनोली बिल्कुल सही, तो फिर मेरे लिए शाबाश होनी चाहिए, मैं पैनल पर अपने प्रोड्यूसर को कह रही हूँ। राबी ये पहले गेस्ट हैं, थैंक यू, मेरे लिए भी तालियाँ बज रही हैं। राबी ज़ारा हैं, थैंक यू सो मच, मियाँ वाली से मैसेज करें, मुराद खान हैं अटक सिटी से मैसेज करें, थैंक यू सो मच प्रोग्राम को पसंद करने के लिए। ओके जी, सो नाउ मूविंग ऑन विद आवर फर्स्ट सेगमेंट, एक तस्वीर दिखाई जाएगी टर्न बाय टर्न, टीम्स की सूरत में काम नहीं होगा, अपनी लड़ाई खुद लड़नी है। तस्वीर आपने देखी, लफ्ज़ पकड़ा उस तस्वीर से, मुहावरा बताना है। अब शेर भी सुना सकते हैं, लेकिन उस लफ्ज़ का मुहावरे में या शेर में होना बहुत ज़रूरी है। गाना नहीं होना चाहिए, डायलॉग नहीं होना चाहिए, ड्रामे का नाम नहीं होना चाहिए, मुहावरा होना चाहिए। मुहावरा और दूसरा क्या दिया था आपने? या शेर, शेर ठीक है, कोई कोई भी शेर हो सकता है। मैं तो हार चुका हूं गेम में, तस्वीर दिखानी है उस पे हमने शेर या मुहावरा। हाँ, पहले इनसे स्टार्ट करें मुझे से, तो इसकी आपके लिए नहीं, प्लीज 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 बैठे हुए आप इनसे करें, ये सबसे अच्छा है। अरे मैं बता रहा हूँ, जितना आप बोल रहे हैं आपसे स्टार्ट होगा जी, दिखाइएगा तस्वीर और म्यूजिक बजेगा आप जी। उर्दू दांत है, अरे शाम नजर आना बंद, ओ शाम ये जी शाम शाम मतलब सॉरी गा नहीं सकते, ये हमारी मूवी का गाना है। नहीं वो तो ठीक है, हरीम आप कुछ कह रही थी, भूल गई हूं। ओ डॉट को शाम को आए, सुबह का सुबह को कोई गया हाँ। और शाम को आए, इसको भूला नहीं कहते, बिल्कुल सही। तो एक सेकंड, कौन गया था जो फिर वापस आया? नहीं गया तो था, वापस नहीं आया। अच्छा तो कौन सुबह को भूला शाम को घर लौट आए तो उसको भूला नहीं कहते, बिल्कुल सही, एक्सेलेंट। लेकिन एक्स्ट्रा पॉइंट हरीम के लिए भी, आई लव द फैक्ट कि यू नो एवरीथिंग, बिल्कुल सही। चलें जी, आर यू रेडी अरिफ सर? एब्सोल्युटली नॉट। चलें जी, दिखाइएगा तस्वीर अब जी। खीर, अच्छा जी, थैंक गॉड आई वाज फर्स्ट, सबसे आसान मेरा था। अच्छा मेरे पास जिस तरह मुहावरा लिखा है, ज़रूरी नहीं आप कोई और भी मुहावरा बता सकते हैं। खीर से पहले एक लफ्ज़ है जो मेरे पास मुहावरा है, सीधा भी होता है काम, सीधे के अलावा ऑपोजिट क्या होता है उसका? उल्टा। नहीं, टेढ़ी, टेढ़ी खीर में से टेढ़ी घी नहीं होता वो, टेढ़ी खीर, बिल्कुल सही, टेढ़ी खीर बिल्कुल। शी इज लीडिंग, खीर और खीर, यू नो सबको तो पता होगा। नहीं वो इंटेलिजेंट, आप मान लेना फिर, मतलब हां सर मान चले जी। अली आर यू रेडी? नहीं फोकस है, आर यू रेडी? आई एम नेवर रेडी, चले फोकस जरूर हूं, नेवर रेडी। तस्वीर दिखाइएगा, ओ आंखें, इस पे तो तुम कुछ भी गेस, सो अच्छी देगी आंखें। कोई ऐसा मुहावरा या शेर, अशआर तो बहुत सारे हैं, लेकिन चले इंग्लिश का भी कोई इडियम अगर आता हो तो। हाँ, कोई भी आंखें सर पे चढ़ा,
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही. और किसी को अगर आता हो आंखों से रिलेटेड तो एक्स्ट्रा पॉइंट मिल जाएगा. यू कैन कम बैक इन द गेम अगर आपको जवाब आता है. ओके जी हरीम, आपके पास दो एक्स्ट्रा पॉइंट्स तो ऑलरेडी है, लेकिन अब आप अपनी टर्न के लिए करेंगे. आके चार हो जाना सर आंखों पे. बिल्कुल सही सर, आंखों पे रखना सर. बिल्कुल सही, एक्सीलेंट, बिल्कुल सही. ये तो प्लस पॉइंट्स मिला रहे लग रहे हैं. सबसे सफर की लस्सी में क्या मिलाया हुआ था? आप मुझे पहले बता रही थी, मैं पेपर से पहले पी लिया करता. आई टू आई. अच्छा ये बेसिकली हमें हेल्प नहीं कर रही, अपने पॉइंट्स बढ़ा रही है, अपने बना बढ़ा रहे हैं. आपको अब समझ आई है? फिर तभी आपने पेमेंट टाइम पे कर दी. बिल्कुल सही. चले जी दिखाइएगा हरीम के लिए तस्वीर अब. जी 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 है. सितारे, तारा, सितारे गर्दिश में. एक तारा बोले, सितारे गर्दिश में मुहावरा है, पता नहीं है. है बिल्कुल, है बिल्कुल ठीक है. मैं कुछ चीजें जो मुझे नहीं पता, आई हैव टू कंफर्म. जी सितारों से आगे जहां और भी है. ये तो शेर है. बिल्कुल शेर है, शेर है, शेर है. ये जुनून का शेर है. जुनून का नहीं, सूफी शेर है. शायर पता है आपको? मुझे पैनल से कहा जा रहा है, अल्लामा इकबाल. अल्लामा इकबाल, हां शायर मशरिक. बिल्कुल सही. हमारे पैनल से आपको बहुत ही शाबाशी दी जा रही है. इसरार किया जा रहा है कि बोले ऑन एयर शाबाश, तो शाबाश दे दें प्लीज हरीम. अरे हमें, हम क्या कर रहे हैं भाई? अच्छा नहीं, हम किस लिए? चलें भैया रेफर. वाह वाह वाह, वी आर यूज्ड टू इट. अच्छा जी, अब होगा कुछ यू, ऑल्दो यू टेकिंग द लीड. आप तीनों के लिए अब एक तस्वीर दिखाई जाएगी. ओपन चैलेंज है, जिसको जवाब आता होगा वो बोलेगा एंड विनर होगा. ठीक है जी, रेडी आप तीनों? हरीम आप नहीं बोलेंगी. एंड दिखाइएगा तस्वीर अब. जी बाल, जुल्फे, बहुत इजी. जब आप किसी प्रॉब्लम, बाल बाल बचना. बिल्कुल ठीक. और अगर किसी को आता हो, बाल की खाल निकालना. आपका क्या करें, वो बड़ी टेंशन हो रही है मुझे तो, बड़ी सख्त. ना ले, ना ले, क्या करें? अच्छा बिल्ली का बता दें. जी बिल्ली से रिलेटेड बता दें कोई. 900 बाल क्या है? बिल्ली का बाल दूध में क्या था वो? एक है 900 चूहे. 900 चूहे हज को निकल दूध से निकालना. एक बाल, ये क्या गिरा हुआ? मेरे ख्याल में 900 चूहे खा के बिल्ली हज पर. तो 900 चूहे हज पे नहीं गए थे? अच्छा चले ठीक है. बिल्कुल नाइस यार. ओके जी, ये राउंड अपने इख्तिताम को पहुंचा. एक बाल फिल. अच्छा वो बाल भी अटके हुए, वो उन्होंने एक सही कर दिया तो वो इतने खुश हैं कि वो रात तक प्रमोशन से बोलेंगे बाल क्या था. बाल बाल बच जाना, बाल बाल बच जाना. अच्छा जी, सो हु इज द विनर? फर्स्ट तो हरीम है, वेरी गुड जी. एंड सेकंड पे कौन है? आप तीनों ही? हम तीनों नहीं, इनको कर देते हैं. वैसे हम तीनों, हम चारों फर्स्ट हैं. हम चारों फर्स्ट हैं. अली अली सेकंड नंबर पे. वेरी गुड, वेरी गुड. आप भी हैं? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप भी हैं. ये कितना अच्छा लगेगा, काश्मीरी टीचर बोलती आप भी हैं कुछ. मुझे नहीं पता क्या पट है कुछ. आपको मुझे लगता है डिटेंशन तो बड़ी मिली होगी. मुझे मुझे पता नहीं की बात है, 6 दफा तो ये एक्सपेल हुए अपने स्कूल से. ये आपको कैसे पता आपको? लोग इतने इंटेलिजेंट बैठे हुए लोग, सो अब हम कर गए रहे हैं सिलसिला. मुझे कहा यह जा रहा है कि एक और सेगमेंट अभी ही हम खेलेंगे, होगा कुछ यूं. ये ब्लाइंड फोल्ड दिखाइएगा, एक जो आपकी साइड पे है. ये बारी बारी टर्न बाय टर्न आप सबको पहनाया जाएगा और इसके अंदर होगा कुछ यूं. मैं देखें, लेडीज की हेल्प करनी चाहिए. प्लीज नेशनल टीवी देखें आप. मुझे स्टार्ट आपसे करेंगे. एक तस्वीर हमने देखी, आपने नहीं देखी. तस्वीर हटी, ब्लाइंड फोल्ड हटाया, 10 या कम सवालात में उस पर्सनालिटी को गेस करना है. जी कहीं ना कहीं आप दोनों की भी ये तस्वीर हम इस सेगमेंट में पिछले प्रोग्राम्स में दिखा चुके हैं. सो लोगों ने आपको गेस किया हुआ है. ओके सो मोजेस, आर यू रेडी? मैं बंद करूं? आप बिल्कुल करें. पहनेंगे? पहन लूं? नहीं, आपने मस्कारा भी नहीं लगाया ना, बैक कॉमिंग की है, तो आप पहनेंगे फिर. चलें जी. एंड कहा था मस्कारा लगा लो, दिखाएं. चलें जी, पहन लिया मैंने. जी दिखाइए मोजेस के लिए तस्वीर. आप इट्स लुकिंग नाइस एक्चुअली ऑन हिम. जी ओ मेरी अच्छी असली आंखों से ज्यादा अच्छे. देख लिया आपने, किसने गेस कराना? ये अब आप हिंट्स भी देंगे. देख लिया पिक्चर गायब. ये हमारे साथ. एक सेकंड उतार दे पहले ब्लाइंड फोल्ड. अच्छा आप हम हिंट्स भी देंगे और आप सवालात भी कर सकते हैं. जी चलें. नहीं 10 सवाल मैं करता हूं ना. हां 10. अच्छा लड़का लड़की है? नहीं हिंट दे देना आप थोड़ी सी. अच्छा ये हमारे साथ उस पे था, हार्ले हार्ले ड्राइव पे. बहुत इजी.
फैजान शेख नहीं हरीम के साथ बैठा था नाम नहीं लेना और अब नहीं बता हाँ जी क्या नहीं, मैं नाम मैं बंदे तक पहुंच गया हूँ हाँ। मैं उनके काम बता सकता हूँ आपको ठीक है नहीं मैं बता दो नाम भी बताऊंगा उनका बताएं जल्दी से हरी हर करो नाम बताएं टैलेंट रन्स इन द फैमिली वालिद साहब शेख हैं वो वालिद भैरव सफदारी नहीं बिल्कुल भी नहीं सॉरी तो रिलेटेड मेबी रिलेटेड शहजाद What? सब्जारी, शहजाद सब्जारी, शहजाद सब्जारी, शेख, जावेद शेख का बेटा, यार, माइनस वन पॉइंट, वेरी गुड, थैंक यू सो मच, अली भाई, यू वेलकम, आई मेक श्योर, ये बाल बाल वाला मैंने इनको बताया था, मैं अभी सब कुछ आपके सामने बता रहा हूँ, पिछला मैच मैं जीता हूँ, ये अब आ गई उस पे राइवलरी पे बात आ गई दोस्ती हमारी टूट चुकी है फिल्म से अच्छा उनकी भी बारी आनी है अभी फिक्र ना करें हां आप देखिएगा आपका पॉइंट अभी हम देख रहे हैं कि क्या रखना है कि नहीं यस चलिए नहीं नहीं रखे मैं चीटिंग नहीं करता अभी सारे बेसिकली एक्टर एक्ट्रेसेस होंगे हां शोबिज फ्रेटर्निटी सबसे आसान जो है ना नहीं मुझे आपको पता है अच्छा मैं इन सब में से सबसे ज्यादा ड्रामे देखता हूं ठीक है मगर नाम नहीं याद है अच्छा आपको एक क्लू दे देना ना कि कैसे फीचर्स हैं या क्या वो हम कर लेंगे डोंट वरी एंड म्यूजिक बजाइएगा तस्वीर दिखाइएगा अब जी एंड ओ ये जरा थोड़ा मुश्किल है वैसे हटा दीजिए ब्लाइंडफोल्ड इट्स अ बिट डिफिकल्ट सो कम हेल्प करेंगे हम जी फीमेल बस करता धरता कौन है पाकिस्तान की है सिर्फ ड्रामास नहीं फिल्म्स भी अच्छा फिल्म्स भी तो फिर फिल्म और ड्रामे वाली सात लड़की है अच्छा एक ही बताना है नाम महवेश हयात है नहीं ना ठीक है सवाल करें ना अच्छा आप अच्छा नाम नहीं बताओ आप नहीं नाम नहीं बता सात लड़कियां 10 चॉइस 10 क्वेश्चंस हैं आप सात क्वेश्चन तो मैं ही कह रहा हूं नाम बता दीजिए आप नाम ले लें हां नाम ले लें साथ के साथ हरीम आपको हिंट देना चाहे हिंट दे हरीम जैसी आवाज है उनकी नहीं ये एक बकवास हिंट है ये देखिए प्रॉपर हिंट बताइए अच्छा अच्छा हरीम जैसी आंखें हैं हरीम जैसी आंखें हरीम जैसी नाक है हरीम जैसे दांत हैं समझे हरीम फारूक इनको तो मैं देख हटा दीजिए जो वो गारंटीड ये नाम नहीं बता सकता नहीं नहीं बता सकता नहीं नहीं ही कैन अच्छा अच्छा मैं एक दो मैं भी गेसेस देता हूं एक तो मेरे ख्याल से औरत मैं वो ड्रामे के नाम ले सकता जिसमें बहुत मशहूर हुई थी मतलब पहले जरा बेसिक हिंट्स हां ले ले ड्रामा का नाम ले गेस्ट हाउस ओ नहीं गेस्ट हाउस वो जो गेस्ट हाउस वाला ड्रामा था इस्लामाबाद का गेस्ट हाउस यू नो हर रियली वेल 100% थी ओके जी बिल्कुल यू आर रियली फॉन्ड ऑफ हर ओके बिशनजारी अलिल सीनियर नहीं मेरी जो नॉलेज में गेस्ट हाउस की परमानेंट मेंबर्स में से तो नहीं थी आपने कहा है तो मैं मान रही हूँ वरना मुझे मेरी जो नॉलेज में गेस्ट हाउस में परमानेंट मेंबर नहीं थी एक आधी हाँ वैसे एपिसोड्स में आती हूँ रिश्ते की दूर से मोहब्बत अपनी होगी वो बोल रहे थे नहीं मोहब्बत अपनी होगी सॉरी मोहब्बत अपनी होगी बट इट्स अच्छा जी रेडी है वा ओके जी ब्लाइंडफोल्ड आपने वैसे रखना है बस आंखों के आगे ओके एंड तस्वीर दिखाइएगा अब जी ब्यूटीफुल ओह ह्यूज लेजेंड अच्छा प्लीज बहुत ऑबवियस हिंट्स मत दीजिएगा जरा क्योंकि इसको इनको डिफिकल्ट बनाते हैं जरा जी बट हटाइएगा ब्लाइंडफोल्ड इतना डिफिकल्ट ना होना ये अभी मैं सबके हेल्प किए फीमेल सीनियर फीमेल वेरी सीनियर फीमेल बाकी आप खुद गेस करें और नहीं नहीं वो एक जमाने में बहुत बड़ी हीरोइन थी अंजुमन नहीं नहीं नाम नहीं उनसे सीनियर है उनसे सीनियर है एक और एक उनका एक उनका मैच बता सकते हैं जी वो मैच नहीं बता सकते मैच नहीं वो जो बहुत इजी हां बहुत इजी है शबनम जी हां बिल्कुल ठीक शबनम जी एक्सीलेंट बिल्कुल सही है बिल्कुल सही कुछ शबनम जी के बारे में कहना चाहेंगे आप दोनों
इनके इनके बारे में क्या अल्फाज कम हो जाते हैं इनकी तारीफ के लिए. तो शी इज सच अ लेजेंड और आई विश कि शी वुड हैव स्टेड बैक इन पाकिस्तान, हमारे पास हम रहती हैं, हमारे साथ होती हैं. और काश हमारी फिल्म इंडस्ट्री इतनी चलती कि ये लोग जो लेजेंड्स हैं आज तक कहाँ पे होते हैं हम अगर आज हमारी इंडस्ट्री चल रही होती. तो एंड वी हैव टू थैंक देम फॉर डूइंग सच ग्रेट वर्क. बिल्कुल सही. और अभी थोड़ा सा काम कर रही है, एक प्ले में कर रही है. बट शी इज हियर और शी वाज जस्ट हियर रिसेंटली. शी इज हियर, शी वर्क्ड इन अ प्ले एज़ वेल. आई वांट टू सी हर मोर ऑन स्क्रीन. एंड शी इज नाउ, आई थिंक शी इज नाउ टेकिंग अप वर्क एंड शी विल वर्क. मेरी उनसे अभी I had the good fortune of meeting her at Lux Style Awards, so that was very nice. I was absolutely in awe, and you know, I just had no idea. बिल्कुल एक presence ही और है, aura ही और है. Grace उनकी एक और है. Undoubtedly एक star वाली बात है. Thank you so much जी. So thank you मैं क्यों कह रही हूँ? Thank you अभी तो नहीं मैं कहूँगी, वो तो जब singing होगी उसके बाद कहूँगी. Winner कौन है जल्दी से बताइएगा. हरी में winner, अली भी है. सबसे एक-एक पूछा, सबने अपना सही सही. नहीं नहीं, जल्दी किसने दिया था जवाब? अली भी थे. जल्दी अच्छा ये भी मेरे ख्याल में पैनल पे छोड़ देते हैं. आप सबसे खामोश है, मैं आप ही की तरफ देख रही हूँ कि मुझे हेल्प आउट करें. अच्छा मैं खुद ही अपना बताऊं? नहीं नहीं, नहीं अपना नाम बताऊं. अच्छा देखिए आज तीनों को प्रमोट करना है, आप किसी को भी नाम ले लें. अच्छा ओके, सो हम ज्यूरी पे फैसला छोड़ते हैं, अगले सेगमेंट पे बताएंगे. लेकिन उससे पहले जी गाने की तरफ बढ़ेंगे. सो आपकी क्लैप में उज़्मा जी को हम रिक्वेस्ट करेंगे एक मजे की जानदार परफॉर्मेंस पेश करें. आ जाइए उज़्मा जी. जी खुश आमदीद, वेलकम बैक वंस अगेन एंड थैंक यू सो मच. हमेशा की तरह बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं. इकरा खान है, आप सबको सलाम पेश कर रही हैं. वालेकुम अस्सलाम. मंजूर गुज्जर हैं, आपको कह रहे हैं व्हाट अ वंडरफुल शो, यू आर लुकिंग ब्यूटीफुल. अब ये मुझे नहीं पता किसको कहा आप चारों में से. मुझे कह रहे होंगे ऑब्वियसली. ब्यूटीफुल तो ऑब्वियसली लड़कियों को बोल रहे होंगे, आप दोनों को, खवातीन को. खवातीन भी कह दी ऊपर से. मुझे भी कह सकते हैं क्यों? लड़कियां लड़कियां हमें हैंडसम बोलेंगे ना? नहीं, हमें ब्यूटीफुल भी कह सकते हैं. बिकॉज़ वी आर हैंडसम. Three handsome chaps. अच्छा अपने आप को बीच हर चीज में जरूर इन्होंने ये ऐसे ही करते हैं, शूटिंग्स के दौरान भी इसी तरह ही है. ये इस तरह का टेम्पो रखते हैं, इसकी वजह से हलचल हो रही होती है. सब जागे में रहते हैं. अच्छा नहीं लेकिन मैं इनकी कैफीन, इनकी कॉफी. नहीं नहीं, ही नोज व्हेन टू स्टॉप. अच्छा ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. मैरी खान है जी, सबको सलाम एंड आपकी फैन है, आप दोनों की कुछ कहना चाहेंगी? क्या नाम है? मैरी खान. मैरी थैंक यू सो मच. देखना मत भूलिएगा, हीर मान जा रही है बड़ी इतनी. और अगर आप दोनों की फैन हैं तो आपको तो बहुत मजा आएगा. बिल्कुल सही. मारिया अवान अली आपसे पूछ रहे हैं पीटीवी के लिए कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि नहीं? अभी मारिया अभी इस टाइम पे नहीं, क्योंकि इस टाइम पे ऑलरेडी मैं दो प्रोजेक्ट्स के अंदर उन पे काम कर रहा हूँ. आई थिंक वो साल के एंड तक ही जाएंगे, तो इंशाल्लाह देखते हैं अगले साल अगर कुछ हुआ जरूर करेंगे. मुझे आवाज़ ऐसी आ रही थी कि दो प्रोजेक्ट्स में ऑलरेडी फंसा हुआ हूँ, बट इन चेंज किया. मैं दो प्रोजेक्ट्स में ऑलरेडी जो मैंने ही कहना चाहता था वो तुमने कह दिया. थैंक यू, थैंक यू. अच्छा ये मतलब ऑन अ सीरियस नोट, ये रीटेक्स लेते करते हैं या नहीं? वन टेक एक्टर. रीटेक, वन टेक एक्टर. रीटेक. अच्छा आप पूछे कितने दिन लेते हैं ये एक सीन करने में? वो सीन में टाइम लैप्स था, इसलिए उसमें दिन लगे थे. बिकॉज़ सीरियस सीन बड़े अच्छे करते हैं. सीरियस सीन बहुत अच्छे करते हैं. हां आपको नजर भी आएगा फिल्म में कितना अच्छा. इनके इर्द-गिर्द कोई गाने हैं, कोई इन्होंने डांस किया हो? बिल्कुल इन्होंने एग्जैक्टली डांस नहीं किया, लेकिन गाने में ये बिल्कुल हैं, जरूर हैं. अच्छा सही. इनकी कोई हीरोइन कभी किसी प्रोजेक्ट में हुई है साथ के? नहीं. इसमें इसमें फाइनली यस, अल्लाह का शुक्र. कैसा लग रहा है? ट्रेलर में नजर आ रही है? ट्रेलर में भी नजर आ रही है. बिल्कुल आमना शेख है. आमना शेख इज वाज पेड विद हिम. इससे बेहतर क्या चाहिए? क्या चाहिए? ये तो क्लैप होनी चाहिए. मतलब आमना शेख के साथ आप कैसा लग रहा है? क्लैप क्लैप इसलिए कि मेरी शक्ल पे आमना शेख. नहीं नहीं, टॉप का पूरी नहीं नहीं, आई एम किडिंग. मैं तो परेशान तंग कर रहा हूं आपको. नहीं नहीं, मैं ऐसे कह रही हूं कि आपकी देखिए अम्मी की दुआएं आपके साथ हैं. बिल्कुल एक साथ लगी है मेरे ख्याल से, एकदम से. पहले वेट कर रही थी. बिल्कुल सही. सो एज अ बॉस कैसी हैं ये? ऑब्वियसली यू आर प्रोड्यूसर एज वेल, सो एक वो भी आपका एक रेफरेंस है फिल्म के अंदर. सो फिर वो कैसे मैनेज करती हैं दोनों ड्यूटीज को, एक्टिंग भी साथ साथ प्रोजेक्ट में करना, प्रोडक्शन भी करना? आई थिंक मैं बार बार टीम का शुक्रिया अदा करती हूँ, अल्लाह का शुक्रिया अदा करती हूँ कि दोनों साथ काम करना बहुत मुश्किल है. लेकिन जब आपके साथ टीम ऐसी होती है, आपके साथ पार्टनर्स ऐसे होते हैं जो ये बात अंडरस्टैंड करते हैं कि व्हेन यू आर एक्टिंग तो आप सिर्फ एक्टिंग करें, जब प्रोड्यूस करें तो सिर्फ प्रोडक्शन करें तो सिर्फ प्रोडक्शन करें. जब मैं शूट कर रही होती हूँ तो मुझे ज़बरदस्ती मना किया जाता है कि खबरदार जो कि किसी प्रोडक्शन के काम में घुसी, बिकॉज सारा फोकस वहाँ पर चाहिए होता है. और जब प्रोडक्शन कर रही होती हूँ प्री या पोस्ट, तो उसमें फिर ये होता है कि क्या कहते हैं सिर्फ प्रोडक्शन पर फोकस होता है. लेकिन अब जिस तरह प्रमोशन से दे अंडरस्टैंड कि यू नो कि मैं सारे
डिवाइड हो जाता है काम, बेसिकली डिवाइड कर लेते हैं. तो यू इफ यू नीड टू डू बोथ दीज थिंग्स टुगेदर, दोनों एक साथ करनी है तो टीम बहुत अच्छी होनी चाहिए आपकी. तो मेरे एंड आई एम ब्लेस्ड कि आई हैव सच ग्रेट पार्टनर्स, आई हैव आरिफ लखानी एंड इमरान काजमी फॉर दैट मैटर, जो दोनों अंडरस्टैंड करते हैं. मैं कुछ क्रेडिट इनसे प्रोडक्शन का ले लूंगा, मैं उससे बिल्कुल 100% ले लूंगा, और सारा जो हमारे तीसरे साहब है जो आज ना आ पाए इमरान रजा काजमी उसको दूंगा. क्योंकि ऑन इन रियलिटी द ऑन ग्राउंड गाय who's calling the shots and doing things on day-to-day basis is Imran Raza Kazmi, jo IRK films ke naam se. I met him Janan ke andar bhi, bilkul sahi. Bilkul. Aur uski best baat ye hai ki wo happy face se kuch bhi kara sakta hai. Haan, wo hai. Unki quality. I mean, he'll be smiling at the same time getting angry at you aur aapko pata hi nahi chalega. To I think uska ek bahut bada sahara hai. I think bahut bada nahi, it's his brains, it's his work, it's his hard work. और वो और वही उसकी ये जो वो जो चीज़ अंडरस्टैंड करता है वो यही है कि मतलब वो किसी पे हर चीज़ किसी पे बर्डन नहीं डाल देगा, उसको जो डिवाइड करना है वो बहुत अच्छी तरह जानता है. तो आई थिंक वो बैकग्राउंड वर्कर है एंड दैट्स द रीजन व्हाई ही इज नॉट हियर. ही वाज अप टिल मेबी पूरी रात. आई एम श्योर बिल्कुल. प्री प्रोडक्शन पोस्ट प्रोडक्शन थिंग्स एंड ऑल दैट. सारे डिपार्टमेंट्स खवातीनों साथ होते हैं, कोई भी प्रोजेक्ट हो, छोटे से छोटा हो, बड़े से बड़ा हो, कितने सारे ऐसे लोग होते हैं. ये तो तमाम लोग हैं जो स्क्रीन के सामने, स्क्रीन के पीछे जितने लोग होते हैं, टेक्निकल स्टाफ, देयर सो मेनी डिपार्टमेंट्स, कि अगर किसी एक डिपार्टमेंट का आप नाम ना लें तो ये नाइंसाफी होगी. सो क्रेडिट उन तमाम स्टाफ, द रियल स्टार्स, ये तमाम वो स्टार. आई थिंक हमारे जो डायरेक्टर है Asfar has done 4 films with us, 1 outside, 5 right in total, and all 5 have done very well. Isse pehle iski movie, inki movie thi Sher Dil, which also did very well, and then Janan, and then Parchi, and then Seya. So I think Asfar also is an institution of his own. Hum sab unse har waqt seekh hi rahe hote hain cheeze. Unki ek line ke andar itni education hoti hai jitni mere khayal se film schools mein nahi hoti. Aapne acting kyun nahi ki, aapne inko cast karwa lena tha? Nahi, koi acting se koi taaluk nahi tha. Arvind kyun nahi ki aapne acting? Imran karte hain. Imran is always doing a cameo in isme bhi hai. Theek hai, bilkul sahi. Lekin aapka koi nahi? Mera koi. Bilkul sahi. Ali, aap kya idhar udhar dekh rahe hain? नहीं, मैं तो वैसे ही. अच्छा, वैसे ये ढूंढ रहे थे हीर मांझा का प्लीज. अच्छा, हीर मान रही है कि नहीं? थोड़ा सा टीजर दे दे, उसके बाद मैं अगले सेगमेंट की तरफ. हीर मान जाएगी कि नहीं अल्टीमेटली? ये आप मुझे 800 रुपए दें है, मैं आपको टिकट लाके दूंगा. अच्छा, ठीक, फिर आपको क्या जवाब मिल जाएगा? नहीं, मैं नहीं, वो पीछे बैग में पड़े में 1000 रुपए 200 रुपए देने पड़ेंगे बस, बाकी 200 मैं रख लूंगा आने जाने की. अच्छा जी, अब सिलसिला कुछ है, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट सेगमेंट. आपको कसौटी सेगमेंट कैसा लगा बताइए? कमाल, डिड यू लाइक इट? ओके, हम इस सेगमेंट से जीता कौन पिछले सेगमेंट में, ये बताया नहीं. गुड क्वेश्चन, आई डोंट नो मायसेल्फ. भाई बहनों में, दोस्तों में इस तरह नहीं होता. आरएफ सर जीत गए, चलो भाई आरएफ सर के लिए कलेक्टिव तालियां. आई थिंक मुझे जो बताया जा रहा है, आप दोनों आपने कहा था आप दोनों का नाम पहले आ चुका है और लोगों ने गेस कर लिया, तो मैंने सोचा इनका नाम तो नहीं आएगा. नहीं नहीं नहीं, वो तो जरूरी था, हिंट दिया था, उन्होंने हिंट दिया था कि आप दोनों का नाम पहले आ चुका है, लोगों ने गेस किया, क्या पता फिर आ गया. हाँ, लेकिन चलें, कोई मसला नहीं. अच्छा, अब अगला राउंड कुछ ही होगा, मेरे पास कुछ पहेलियाँ मौजूद हैं. सो जवाबात भी मेरे पास मौजूद होंगे. सो होगा सिलसिला कुछ यूँ कि मैं और आप में से किसी एक को मैं मौका भी दूंगी कि उर्दू पढ़ लेंगे आप इजीली, आई एम श्योर राइटिंग समझ आ जाएगी, तो आप भी अपने टीम मेंबर से पूछ सकते हैं. लेकिन स्टार्ट मैं करती हूँ. सो अगेन, टर्न बाय टर्न ये नहीं होगा, ये ओपन चैलेंज है, जिसको जवाब आता होगा. आर यू रेडी? इकबाल भाई रेडी हैं? ओके जी, और लिटरली पहेली के लफ्ज़ पे नहीं जाना, क्योंकि पहेली पहेली होती है. ठीक है जी, गौर करो और देखो भालो, गौर करो और देखो भालो, चाहे पी लो चाहे खा लो. गौर करो और देखो भालो, चाहे पी लो चाहे खा लो. बिल्कुल ठीक, इज बैक इन द गेम. वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड. अच्छा जी, एक और पहेली और फिर. ये दुनिया फानी जैसे पत्थर में पानी. ये दुनिया फानी जैसे पत्थर में पानी. पहला वाला जुमला बेशक निकाल दें. इस जीत पे हीर मांझा आनी. ये दुनिया फानी जैसे पत्थर में पानी. पत्थर में पानी कैसे होता है? स्विमिंग पूल? नहीं नहीं, स्प्लैश होता है? नहीं, पत्थर में पानी, जब पत्थर में पानी, अच्छा, सॉलिड फॉर्म में आ जाता है वो, आइस, बर्फ. बिल्कुल ठीक, बर्फ. ओ, ये उस टाइप के सवाल है. थोड़ी सी हल्दी पूरे घर में मल दी. दुनिया फानी तो कहीं से कोई मैच ही नहीं था. नहीं, अब ये पहेली है ना, उसका पहले वाला है. ये पहले वाला जुमला तो करना है ना, इसीलिए मैंने सेकंड कहा. आपसे एक मैं पूछता हूँ. नहीं, प्लीज रहने दे मेरे से.
आपने इनसे पूछना है तो पूछ ले। अरे थोड़ी सी बल्ब, थैंक यू जी, खत्म, सॉरी। अच्छा जी, कौन आएगा, हरीम या अली में से, या कौन मोजिस में से कौन आएगा? पहली दो मेरे पास है, खड़े होके पूछनी आपने, आप आ जाएं, आ जाएं, बिल्कुल सही। एंड ओके, नाउ दिस इज योर सेगमेंट, ठीक है, अब आपने अपने अंदाज से पूछना है। ये पहली पहेली, ये इसका जवाब, ये दूसरी पहेली, ये इसका जवाब, ठीक है जी? दोनों पूछेगी हमसे? हाँ हाँ, म्यूजिक। दादा अब्बा हमसे बोले, आग जलाए तो पानी बोले। दादा अब्बा हमसे बोले, चाय नहीं, कॉफी, आग जलाए तो पानी बोले। हिंट दे इनको। इट्स एन ऑब्जेक्ट बाय द वे। आग जलाए तो, आग जलाए तो पानी बोले। ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला पहला है, दूसरा दूसरा चूल्हा, केटल, आग जलाए चूल्हे का, सॉर्ट ऑफ भाई बहन हो सकता है, नहीं पति, गांव में देहात में बहुत इस्तेमाल होता है, मटका, क्रॉकरी नहीं। अच्छा, आग जलाए, आग जलाए तो पानी बोले, गांव में इसका बहुत इस्तेमाल, उबलना, उबलना, स्वीट सिटी। फिजिकल फॉर्म में ये चीज है, गांव देहात में इसको इस्तेमाल किया जाता है, और स्टीम, स्टीम, गांव देहात में इस्तेमाल, हुक्का, हुक्का, बिल्कुल जी। अच्छा, मुझे नहीं पता था कि ऐसी गांव देहात में, ये तो हर जगह यहाँ पे, लेकिन वो रेफरेंस गांव देहात का था ना। हाँ जी, ये नीला है, नीला, नीला पीकर चलता है, नहीं तो नखरे करता है। नीला पीकर चलता है, नहीं तो नखरे करता है। नीला क्या पीता है? गेटोरेट। आपकी जेब में होगा ये जरूर मौजूद कहीं ना कहीं। पेन, पेन, बिल्कुल सही। आ जाइए अली, आप आ जाए, अली आप आएंगे, हाँ, आ जाए, जल्दी से आइएगा। अच्छा वेट करें, मैं ये और ये, यार ये बड़ा सुलझा हुआ, ये क्या? अच्छा मैंने कहा स्ट्रेच कर रहे, ये और नीचे जवाब कर लेता हूँ, ऐसे वर्जिश से आपको। अच्छा, और नीचे ब्रैकेट्स में जवाब है, पहले पढ़ लें ताकि, और ये दो पहेलियां लास्ट होंगी। अभी तक कौन विनर जा रहा है? आरिफ भाई, आरिफ सर, आरिफ सर ऑलवेज विनर, वो गेस करते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। और आप क्या कर रहे हैं इस राउंड? मैं वो सब मॉडल सपोर्ट फॉर माय टीम, मैं इस वक्त इमरान काजमी का कैरेक्टर प्ले कर रहा हूं इस शो में। खाने से जीना भरे बस, सॉरी सॉरी, फिर से क्या? खाने से जीना भरे बस, देखने में बांस जैसा मगर मीठा मीठा इसका रस। मौजिस, ऑब्जेक्ट है, खाने से, सबसे पहले, सबसे पहली दो लाइनें, पहली और आखिरी लाइन इसका, फिर से क्या? खाने, देख नहीं, पहली दो लाइनें, खाने से जीना भरे बस, देखने में बांस जैसा मगर, देखने में बांस जैसा बांस मगर मीठा मीठा इसका रस। नहीं नहीं, बांस, बांस और गन्ना, शुगर केन, शुगर केन, बिल्कुल सही। मैंने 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 दिया ये, और मुझे बहुत पहले आ गया था इसका आंसर, मैंने तो कॉमन, ऊपर वाली, ऊपर वाली, हां, सर झुकाए रखता है, सर के बल ही चलता है। ये अच्छा है, हाँ, बस सर झुकाए रखता है, सर के बल ही चलता है। ये एक्चुअली बहुत अच्छा है, हाँ, हाँ, क्योंकि मैं भी ऐसा होता है। इज इट अ लिविंग थिंग और अ नॉन, इट्स नॉट अ लिविंग थिंग, इट्स अ नॉन लिविंग थिंग, ये नॉन लिविंग, ये लो, ये कैसा एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट है कि इसको पता ही नहीं है लॉर्ड लिविंग एंड ऑल। नहीं नहीं, तुम जवाब देने पे बनो, सोचो। सर झुकाए रखता है, सर के बल ही चलता है, सर झुकाए रखता है, सर के बल ही चलता है। ट्रेन तो नहीं है, राइट? हां, ट्रेन, हेजहॉग, छोटी सी चीज है, बिल्कुल छोटी सी, इसके बगैर आप नामुकम्मल हैं। हां, अभी आपकी बात हो रही थी ना कि आप, यानी डिटेंशन नहीं मिलती थी, आप लाइक थे, तो क्यों लाइक थे, फिर क्या इस्तेमाल होता था, तो आप एग्जाम देते हैं, सर झुकाए चलता है, सर के, सॉरी, सर झुकाए रखता है, सर के बल ही चलता है। सर के बल चलना क्या है बेसिकली? ब्लू ब्लू ब्लू, इलेक्ट्रिसिटी नहीं, नहीं नहीं, सर झुकाए रखता है, अब इसको पिक्चर करो ना, सर झुकाए रखता है और सर के बल ही चलता है। हाँ, कौन सी चीज है कि जिसका इस्तेमाल ही ऐसे होगा? इनएनिमेट ऑब्जेक्ट है, इज यहां पे मौजूद है, इसके बगैर नॉन लिविंग थिंग। हां, 5 4 नीला नीला उसके अंदर वो अभी इस्तेमाल, अभी मैंने इस्तेमाल किया। पेन, बिल्कुल सही, पेन, पेन,
सर झुका के कहाँ से चलता है पेन? मैं तो पेन यूं झुका, ये नीचे ये ले नहीं, बट पेन बताएं अभी कि सर कैसे झुकाएगा। सर झुकाए लगता है, सर के बल ही चलता है। गुड वन, सी गुड वन, राइट। अच्छा जी, अब मेरे पास दो इमोजीज, आप आ जाएं जल्दी से। थैंक गॉड, मैं सवाल पूछूंगा। अच्छा, तुमने सारे जवाब दिए। मैंने वो दिया था, शुगर जवाब भी दे दो। ये जवाब, ये और ये जवाब, ठीक है। चले जी, म्यूजिक। आंखों से लगाया तो चांद को पास पाया, आंखों से हटाया तो चांद को दूर पाया। दूरबीन। बिल्कुल ठीक। आए तो करे टोटो, टोटो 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 तो नहीं, टूटू टूटू टूटू। आए तो करे टूटू, जाए तो करे टूटू। एम्बुलेंस। मेरी आवाज वहां ले जाए। फोन आखिरी पढ़ी नहीं तो हम लोग देख लें कितने कमाल है माशाल्लाह से। और इसी तरह की फिल्म है हमारी हीर मांझा। एक्सेलेंट जी। ओके, जो हु इज द विनर ऑफ दिस राउंड, जल्दी से। आरिफ लखानी साहब। आई थिंक आरिफ क्या है, हम आई थिंक फर्स्ट सेकंड थर्ड। सो आरिफ, आरिफ साहब इज द विनर, बिल्कुल सही। मैंने सिर्फ एक गेस। अच्छा जी, अब होगा कुछ यूं, कोई मसला नहीं, हम अगले सेगमेंट की तरफ फौरन से बढ़ेंगे। होगा ये कि ऑर्केस्ट्रा मेंबर्स हमारे एक एक धुन बजाएंगे, टर्न बाय टर्न ये सेगमेंट होगा। वी कैन स्टार्ट फ्रॉम यू हरीम, अब आपसे करते हैं स्टार्ट। आपने उस धुन को पहचानना है, एक्सपर्ट इन चीजों। अच्छा, और धुन पहचान के अगर गुनगुना दिया तो एक्स्ट्रा पॉइंट मिलेगा, बट मैं आपको फोर्स नहीं करूंगी। अगर आपने सिर्फ वैसे बता दिया तो मोर देन एनफ होगा। रेडी जी, हरीम के लिए बजाइएगा। बताना नहीं है जी। बनदी मौज विच मुझसे लिरिक्स पूछिए। वेरी गुड, हदीका खयानी की आवाज में। वेरी गुड, वेल सांग, बिल्कुल सही। रेडी। मैं पहले एक चीज मेंशन कर दूं, पहले इससे पहले जब बारी आए, मैं मुझे गाने बिल्कुल नहीं आते, तो बहुत आसान गाना नीचे नीचे बिल्कुल नहीं आते नीचे। अच्छा चले ठीक है, ये ज्यूरी तक पहुंचा। मुझे गाने आते, लिरिक्स नहीं आते, तो अगर मैं गुन गुना दूं ना तो ठीक है। बिल्कुल सही जी, सुनाइएगा। सुनाइए। माइक आपके पास भी, मिल के दोनों गाएं। वो पीछे माइक पड़ा है साइड। नहीं, मैं थोड़ा एक और करूंगा क्योंकि इसको तुम्हें पता है मैं गाने वाला। सावली सलो, वो तो एक्चुअली चल रहा है। सावली सलो लड़के पे एक्टिंग करके दिखा दे, पॉइंट आपको दे दूंगा। हाय हाय हाय, आप गुनगुनाएं 1 2 3। आपने गुनगुनाना है और आपने एक्टिंग करनी है। 1 2 3 जी। हाय हाय करे सब लड़के, ये हाय हाय कहां से आ गया? हाय हाय करे ना, मतलब हाय हाय, मैं हाय हाय नहीं कर सकता, ये बैड एक्टिंग होती है। हाय हाय। अच्छा जी, ऑलराइट। हाय हाय लड़की भी करते हैं। चले जी, अब आपकी बारी आरिफ साहब। सर मुझे, मैं जी दोनों सब गाने नहीं बताते, बाय द वे जी। सुनाइएगा धुन। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। ऐसा आसान मुझे भी दिएगा। अच्छा जी, एंड बजाइएगा अब। थैंक यू। अरे बाईस के बहुत खूबसूरत ब्रेक लेनी है हमने इसी के साथ मुझे कहा जा रहा है ब्रेक के बाद और बाकी सेगमेंट्स भी ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड।
अच्छा है? अच्छा, बहुत खूबसूरत। ब्रेक लेनी है हमने, इसी के साथ मुझे कहा जा रहा है ब्रेक लेनी है। विनर अनाउंस करेंगे ब्रेक के बाद और बाकी सेगमेंट्स भी ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड। खुश आमदीद, वेलकम बैक वंस अगेन खवातीन आज़ाद। जल्दी से आपके नाम शामिल करूंगी और फिर लास्ट सेगमेंट है, लास्ट राउंड की तरफ बढ़ेंगे। आलिया भट्ट हैं, थैंक यू सो मच जी। हरीम आपके ड्रेस की तारीफ कर रही हैं, थैंक यू सो मच। समीना नवाज सैम है, थैंक यू सो मच। अमीन खान हैं, अनाया खान हैं, ईशाल आरिफ हैं, सिद्रा खान हैं, असद अली हैं, उमर हसन है, हमजा अली हैं, अलीशा खान हैं, राव ताबिश हैं, थैंक यू सो मच। महक अली हैं जी। मेरा सवाल है हीर मांझा की टीम से कि ड्यूरिंग शूट कोई फ़नी इंसिडेंट अगर मुख्तसरन बता सकें तो, कोई ऐसी चीज़ हुई हो, कोई ऐसी बात। पूरा शूट ही फनी था मेरे ख्याल है, क्योंकि आपस में इतनी दोस्ती है ना सारों की, और हम लोग वो वाले लोग नहीं है कि नखरा और ये और इस पर किसी से बदतमीज़ी या गुस्सा करना है फजूल का, तो शुगर ही होता था एक थ्रू आउट। हर कोई एक दूसरे की हेल्प करता है, तो कोई एक स्पेसिफिक मोमेंट नहीं है जो हम निकाल सकते हैं, लेकिन थ्रू आउट वी हैड अ लॉट ऑफ फन। सो देयर वाज अ फैमिली वाला माहौल, इसी तरह से बिल्कुल सही। मोहम्मद इमरान है, ऑल द बेस्ट आपको कह रहे हैं, थैंक यू। नाजिश राना है, थैंक यू सो मच। आप सबको ब्यूटीफुल कह रहे हैं, सबको कहा है ब्यूटीफुल, थैंक यू। चले जी, लास्ट राउंड नाउ। टीम्स की सूरत पे काम होगा, होगा कुछ यूं कि एक क्लिप दिखाया जाएगा और क्लिप देखा समझा वापस स्टूडियोज आए, थोड़ा सा टाइम दिया लाइक 20 सेकेंड्स, आपने आपस में डिस्कस किया, आपने डबिंग करनी है, इट शुड बी ईजी फॉर यू। डबिंग को इम्प्रोवाइज कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं वही डायलॉग्स हो, आप उसको मतलब के इम्प्रोवाइज कर सकते हैं, बिल्कुल सही, चेंज कर सकते हैं आप। यू कैन मेक इट फनी, आप उसमें एंगर लाना चाहें, एग्रेशन लाना चाहें, मोनो, ठीक है जी, रेडी है? रेडी एंड हम टीम, हाँ ओके, ऑटोमेटिकली जिस तरह बैठे हैं वही होगा। यस, क्लिप आपने देखा, आर यू रेडी? यू हैव टू मेक इट फनी क्योंकि क्लिप ऑलरेडी था, आपसे तो तवक्को की जाएगी। मुनव्वर ज़रीफ साहब, आई थिंक किंग ऑफ कॉमेडी, वन ऑफ द लिविंग लेजेंड्स, इसलिए क्योंकि हमारे दिलों में अपने फन और काम की वजह से हमेशा जिंदा रहेंगे। छोटा सा मसला है जी, ये दो कराची वाले जिनको पंजाबी बिल्कुल समझ नहीं आती, आपने उर्दू में करना है, आप इसको अंग्रेजी में उर्दू में करें, वो समझेंगे उन्होंने क्या बोला। हमने हमें आप अपनी तरफ, अब आपने देख लिया कि दो आपस में मर्द बात कर रहे हैं, किसी टॉपिक पे कर सकते हैं, किसी से मुराद ये कि आप, लेकिन आपने स्क्रीन की तरफ देखना है, शक्ल उनकी होगी, आवाज आपकी होगी, ठीक है जी, रेडी है? रहीम, चले जी। हरीम आप लोगों का नहीं है क्लिप, डिफरेंट होगा आपका क्लिप, चले जी क्लिप दिखाइएगा अब। अगर आप खुशी कर भी जाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, the show must go on. Not bad at all, not bad at all. We tried really hard because it was literally like मुझे समझ में नहीं आ रहा। कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। टीम बी, अब आपको पहले क्लिप दिखाया जाएगा, क्लिप देखेंगे उसके बाद वापस स्टूडियो जाएंगे, थोड़ा सा टाइम आपको दिया जाएगा, रेडी है? एंड क्लिप दिखाइएगा अब। क्लिप आपने देख लिया एंड रेडी है आप लोग? इम्प्रोवाइज कर सकते हैं इसको, उर्दू में कर सकते हैं, पंजाबी करना चाहें, तुम समझते हो कि मैं तुम्हें वाइन ले जा रहा हूं, तो हां पूरा दिन ले लें, स्क्रिप्ट बना लें। अच्छा, हमें कितना इंस्टेंटली दिया हुआ, चले जी चलेंगे एंड दिखाइएगा, रेडी हैं आप लोग? इतने इन्वॉल्व हैं कि वो सुन ही नहीं रखे मैं क्या कह रही हूँ। आपकी आवाज आ रही है, आपको पता है ना मैं आपको हरीम की जगह रहीम कह चुकी हूँ, लेकिन एंड आई एम सॉरी फॉर बट आप पहली नहीं है, मतलब रेगुलर अच्छा चले पता है ना, क्योंकि पैनल से बहुत हंसने की आवाजें आ रही हैं इस वजह से। चले जी क्लिप दिखाइएगा अब जी। ब्यूटीफुल, वेल डन, वेल डन। एंड तो समझ आ गया हमें, देखिए करना क्या है। नहीं आपको भी टाइम बहुत दिया था, ऐसी बात नहीं, समझ नहीं आ रही ऐसी एक्चुअली एक्टिंग ऐसी होती है। आप नेक्स्ट टाइम देखिएगा नेक्स्ट शो में, अनडाउटेडली वेल डन। अच्छा बिफोर वी मूव ऑन और आपको ट्रॉफीज दे, हरीम फिल्म हीर मांझा क्यों लोग देखने आए, व्हाई इज इट डिफरेंट फ्रॉम द अदर फिल्म्स? ये फिल्म बनाई ही ईद के लिए गई है, आप लोग के लिए बनाई गई है, आवाम के लिए बनाई गई है, हर किस्म के तबके को कैटर करने के लिए बनाई गई है। आप देखने जाएंगे अपने घर वालों के साथ, फैमिली एंटरटेनर है, विच इज़ सो इम्पॉर्टेंट, क्योंकि हमारा मानना है कि जब तक फैमिलीज अपने घरों से सिनेमा घरों से नहीं निकलेंगी फिल्में देखने, इंडस्ट्री नहीं बनेगी। बिल्कुल, ये एक ऐसी फिल्म है जो अपनी फैमिली के साथ देख सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं, एंटरटेन हो सकते हैं। इसमें आपको एक्शन, कॉमेडी, रोमांस, ट्रेजिडी, गाने और उसके ऊपर बहुत अच्छी और इनक्रेडिबल परफॉर्मेंसेज मिलेंगी सबकी, ए टू जी। बिल्कुल, जब एक पूरा पैकेज बनाया हुआ है, एक तोहफा बनाया है आप लोगों के लिए,
ईद के लिए आप लोग इसको कबूल करें और हमें यकीन है, हम दिल से इस बात पे यकीन रखते हैं कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। हमारी दुआएं आपके साथ हैं, ऑल द वेरी बेस्ट। और अब ब्रंच का आइटम भी सर्व आपको किया है, मुझे बताइएगा जल्दी से कि कैसा लगा। मैं तो बीच बीच में भी खा रहा था, चुपके चुपके से। आप लोग को शायद आप सामने भी खा सकते हैं, ऐसा तो नहीं है मसला, बताइएगा। सही, मजे का लगा? चले वेरी गुड। लस्सी तो बहुत एक्सेलेंट। मैंने इसलिए पूछा क्योंकि अब ट्रॉफीज देनी और उसके बाद आपकी परफॉर्मेंस की तरफ बढ़ना। एक सरप्राइज परफॉर्मेंस है ऑडियंस के लिए, लेकिन मैं अभी उसका जिक्र नहीं करूंगी। ये मेरे ख्याल में जल्दी से म्यूजिक बजाएगा, हम ट्रॉफीज जो है डिस्ट्रीब्यूट, ट्रॉफीज दे देते हैं है ना, आज मुझे आप देते हैं। जी जी, चलिए साथ साथ म्यूजिक बजाइएगा। टीम एक्स मार्केटिंग की तरफ से ये ट्रॉफीज जाएंगी एज अ जेस्चर कि आप नहीं, अपने आप को नहीं देनी, उनको देनी है। टीम एक्स मार्केटिंग का बहुत बहुत शुक्रिया है जी, ये अली के लिए। टीम एक्स मार्केटिंग, ये ले सर, ये तस्वीर भी आगे भी एक अगली लाइन में हमारे पास है आरिफ लखानी साहब, इन्होंने पाकिस्तानी मीडिया को फिल्में देखी है। हमारा अदर शुक्रिया, सलाम। टीम एक्स मार्केटिंग का भी शुक्रिया कर दें। टीम एक्स मार्केटिंग का भी शुक्रिया। चले जी आ जाए जल्दी जल्दी, ये आख मुझे आप देंगे। हरीम सलाम आदाब, सलाम अलैकुम, कैसी हैं? ये हरी फारूक के लिए ये ट्रॉफी भी। हमारा शो बच्चे भी देखते हैं, ऐसी शक्ल आप बनाएंगे डर जाएंगे वो। ये ले टीम एक्स मार्केटिंग के ये जो ट्रॉफी है ये मोजिस के लिए गई। थैंक यू, कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लगा। ये जिंदगी की पहली ट्रॉफी तो नहीं है? नहीं, मैंने ट्रॉफी मिलती है यूनिवर्सिटी स्कूल में, मैंने पढ़ाई बताया था ना। अच्छा फिर ठीक है, फिर सही। अच्छा जी, सो नाउ मूविंग ऑन टुवर्ड्स द ग्रैंड परफॉर्मेंस, ये रखिएगा और बताइएगा की आप तीनों क्या परफॉर्म करने वाले। हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं एक रैप, ठीक है, जो हमारे डायरेक्टर असफ जाफरी और हमारे जो एंटागनिस्ट हैं फैजान शेख, उन्होंने मिलके लिखी है और मुजिज ने इसके लिए गाना ढूंढा था और हमने फिर इसको एज अ प्रमोशनल सॉन्ग हर जगह परफॉर्म करते हैं इसे, जस्ट टू इसमें थोड़ी स्टोरी है पूरी फिल्म की, जिस्ट जिसे कहते हैं ना, ठीक है, एक टीजर लोग क्यों देखने जाएं। ओके आइए, और एक छोटा सा रैप है, बस फन सा रैप, बिल्कुल आइए, बहुत सारी क्लैप हो जाए जी, आ जाइए जी। देखो बात सीधी स्ट्रेट जानी ईदी सारी आज, क्योंकि ला रहे हैं हम वो फिल्म जो बुला दे सारे का। हमेशा जैसे यू डराया यू हंसाया यू नचाया मजा आया, नाउ अगेन येट अगेन यू उठा दी हमने गेम, हिट जोड़ी फिट स्टोरी पंपिंग नो बहाने, अब वो क्वेश्चन अंडरस्टैंड जो सवाल उठाएगा बच नहीं पाएगा, ज्यादा टेंशन डाली तो बहु समझाएगा बहु समझाएगा बहु समझाएगा, मेरे भाई मान जा प्यारे वीर मान जा आगे ही मान जा, हीर की है क्लास और कबीर का है स्वैग, जेरी वेरी क्यूट और रैमजी ब्रैड, बड़े बूढ़े बच्चे प्यारे लौंडे चढ़े बच्ची वाले एवरीवन एवरीवेयर, आएगा तो पाएगा लव एंड एक्शन, थोड़े थोड़े टीयर्स एंड में टोटल सैटिस्फैक्शन, नो मोर क्वेश्चन जो सवाल उठाएगा बच नहीं पाएगा, ज्यादा टेंशन डाली तो बहु समझाएगा बहु समझाएगा बहु समझाएगा, मेरे भाई मान जा प्यारे वीर मान जा आगे ही मान जा। मेरे भाई मान जा प्यारे वीर मान जा आगे ही मान जा, हीर मान जा हीर मान जा बोलो, हीर मान जा बोलो, हीर मान जा बोलो, हीर मान जा बोलो, हीर मान जा तुम क्या देखोगे, हीर मान जा चाचू से बोलो, हीर मान जा अब्बू से बोलो, हीर मान जा चिल्ला के बोलो, हीर मान जा आहिस्ता बोलो, हीर मान जा स्लोली बोलो, हीर मान जा जरा जोर से बोलो, हीर मान जा चिल्ला के बोलो, हीर मान जा हीर मान जा हीर मान जा बोलो, हीर मान जा बोलो, हीर मान जा देखो, हीर मान जा देखो, हीर मान जा सुनो, हीर मान जा हीर मान जा। बड़ी ईद पर आ रही है, हीर मान जा अपने घर वालों के साथ जरूर देखने जाएगा। हीर मान जा बड़ी, थैंक यू, ईद उलादा हीर मान जा। खवातीनोजात आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन ऑब्वियसली जाने से पहले आप तमाम अफराद का भी और हुमा का शुक्रिया अदा करेंगे। जल्दी से मैसेज, बिकॉज 14th अगस्त आने वाला है, कोई मैसेज पाकिस्तान के नाम? मैं 14 अगस्त के लिए मैसेज देना चाहूँगा कि भाई मुझे अपने मोहल्ले में और सब जगहों पे हरी झंडियाँ थोड़ी कम नज़र आने लग गई हैं विथ एवरी ईयर पासिंग बाय, और मुझे बहुत खूबसूरत लगता था वो मुझे फेस्टिविटी बहुत पसंद है 14 अगस्त की, ये लोग सेलिब्रेट कर रहे थे, तो आई वुड वॉन्ट पीपल टू सेलिब्रेट
14 अगस्त झंडा जरूर लें, झंडे जरूर लें। बिल्कुल सही। क्विकली एक छोटा सा मैसेज। मेरे ख्याल से इस इंडिपेंडेंस पे लेट्स बी इंडिपेंडेंट। ओके, निकल जाते हैं सारे मसलों से और इस कंट्री के लिए कुछ करने की ट्राई करते हैं अपने बेस पे, अपने पॉलिटिकल लीडर्स के बेस पे नहीं, अपने बेस पे। वेरी वेल सर जी। बस इस इंडिपेंडेंस डे पे अब सारे फ्लड्स हुई हैं, बारिशें हुई हैं, कराची का हमने हाल देखा है, कुछ सिटीज़ का देखा है कि पानी भर गया, तो मैं सिर्फ कहना चाहूँगा कि अपने सिटीज़ को क्लीन रखें, गंदगी ना करें। इस इंडिपेंडेंस डे पे लेट्स कीप पाकिस्तान क्लीन, प्लास्टिक बैग्स का इस्तेमाल मत कीजिएगा और कूड़े में सारा कूड़ा फेंकेगा, रोडों पर ना फेंकें, इज वेरी बैड फॉर द कंट्री। बिल्कुल सही। इस जश्न आज़ादी पे इनफैक्ट हमेशा एक ही चीज़ याद रखें, जो मेरा मानना है, ये मुल्क बहुत खूबसूरत है, जो भी आप हैं, जो जिस हाल में हैं, जहाँ हैं दुनिया में, इस मुल्क ने आपको बनाया है, इस पे फ़ख्र करें, इसकी एक एक चीज़ को ओन करें। हम जैसे भी हैं, अच्छे बुरे, जिस किस्म के हालात में, एक चीज़ पक्की है, हम दुनिया की वो कौम है जो हर मुसीबत से निकल कर वापस खड़ी होती है, अपने बलबूते पे खड़ी होती है और हार नहीं मानती। बिल्कुल, तो हार नहीं मानती। बिल्कुल। और ख़वातीनो ज़ात, इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं, हम एक हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। एंड पेट्रियाटिज्म की स्पिरिट को कायम दायम रखने के लिए उज़्मा जी को हम दावत देंगे कि खूबसूरत सा मिली नगमा पेश करें। आ जाइए, माइक दे दीजिएगा।